सिंगल आईडी कर लें तो कर लेंगे, वैसे हम लोग 100 पार्टिसिपेंट्स हो गए, नहीं तो चलो 100 पार्टिसिपेंट्स हो गए, कल का टाइम तय कर दो, फिर उसके बाद जो टाइम तुम तय कर दोगे उसकी मीटिंग का करा देंगे। अगर दो बार मीटिंग कर देते हो तो तुम्हारे 200 लोग एक साथ हो जाएंगे, तो 100 ये, 200 वो, 300 और 167 रह जाएंगे, 167 उसके बाद कर लेंगे। संजय उसको बाद में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है? चलो स्टार्ट कर सकते हो तुम लोग। थैंक यू ऑल। नाउ IMA इज होस्टिंग दिस मीटिंग फॉर द बेनिफिट ऑफ देयर मेंबर्स। योर ऑल माइक्स वुड बी म्यूटेड फॉर द ड्यूरेशन ऑफ द मीटिंग एंड इन द लास्ट 20 मिनट्स डॉक्टर प्रदीप शर्मा विल एनीवन कैन रेज हैंड एंड इफ ही रेज हैंड इट कैन बी अनम्यूटेड बाय डॉक्टर प्रदीप शर्मा और मिस्टर पारस सर हु इज सिटिंग देयर and then you can ask the question, right? Now over to Dr. Pradeep Sharma, CMO, Nodal Officer, Master Trainer. Dr. Pradeep Sharma, please. I'm mute kar raha hoon. All are muted. Good afternoon, everybody. Overview of COVID-19 virology. SARS-CoV-2 is a beta coronavirus. Coronaviruses are divided into four genera, including alpha, beta, gamma, and delta. Alpha and beta covirus able to infect mammals, while gamma and delta covirus tend to infect birds. Alpha covirus cause mild respiratory infection in humans. Other two known beta covirus, SARS covirus and MERS covirus, severe and potentially fatal respiratory tract infections. Please mute. जी सर, कर दिया सर, कर दिया सर। अभी को नहीं बढ़ा। एक मिनट सर, स्क्रीन फंस गई। हाँ सर, हुआ अभी भी? हाँ, ठीक सर। बोल। मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन, droplet transmission, yes. Fomites, yes. Airborne transmission possible in only specific circumstances, that is in intubation, bronchoscopy, open suctioning. Fecal transmission, no evidence. Vertical transmission, no evidence. Blood transfusion, no reported. Stability of SARS-CoV-2 virus in aerosols, 3 hours, plastic, 7 to 2 hours, stainless steel, 7 to 2 hours, copper, 4 hours, cardboard, 24 hours, surgical mask material, 7 days, in 4 degrees Celsius, 14 days, 70 degrees Celsius, inactivated after 5 minutes, household bleach, 70% ethanol, no virus detected after 5 minutes. Incubation period for COVID-19 ranges from 1 to 14 days, mean is 5 days. A case with an incubation period of 27 days has been reported by Hubei province. Please mute the mic. Sanjay, mute nahi hai sabhi log. A case with an incubation period of 19 days was observed in a JAMA of 5 cases. Have clear reflex, second exposure. Mm-hmm.
protocol for emergency and trauma cases with a special reference to COVID-19. Screening areas should be separate and should have a large signboard in Hindi and English. Area should be enough to inquire emergency patients with social distancing. Social distancing is of 2 meters, that is approximately 6 feet, more than 6 feet. N95 is not, if not available, triple layer mask is sufficient. Generally, we wear triple layer mask. N95 mask is needed only for the COVID patients and for those who are dealing with the COVID positive patients. Screening for fever using handgun and infrared thermometer. International travel within 28 days. Contact with COVID-19 positive person from hotspot area, large migration gathering or evic center, participation and contact with Tablighi Jamaat within a month. All suspected healthcare workers. Screen for severe acute respiratory infection, fever, cough, breathlessness for less than 10 days. Antibody testing for COVID-19 if available. If anyone is positive, then the red tag will be given. Such format should be tagged to the case sheet of the patient. इसमें वही सारे वो हैं, फीवर है, इंटरनेशनल ट्रेवल विद इन 28 डेज, कॉन्टैक्ट विद COVID-19 पॉजिटिव पर्सन फ्रॉम हॉटस्पॉट एरिया और लार्ज माइग्रेशन गैदरिंग इवेक सेंटर, पार्टिसिपेशन एंड और कॉन्टैक्ट विद तबलीकी जमात विद इन अ मंथ. ऑल सस्पेक्टेड हेल्थ केयर वर्कर्स स्क्रीन फॉर सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, एंटीबॉडी टेस्टिंग फॉर COVID-19. इफ एनी वन इज पॉजिटिव, यस, then red tag will be given. Team B at screening area. Casualty medical officer, one senior junior resident, staff nurse, ward boy, biomedical waste personnel, volunteer to guide the patient. Training of all medical and paramedical staff is mandatory. आप लोग जो training ले रहे हैं, आप लोग अपने hospital के लिए nodal होंगे और आपकी जिम्मेदारी होगी कि हॉस्पिटल में जितने भी आपके कर्मचारी हैं, चाहे वो डॉक्टर हो, स्टाफ कोई भी हो, पैरामेडिकल जो सफाई कर्म स्वच्छता कर्मचारी हैं, वो सभी को ट्रेनिंग देना आपकी जिम्मेदारी होगी. ऑल पेशेंट्स एट ट्रॉमा सेंटर एंड इमरजेंसी इन द स्क्रीनिंग एरिया 1, सस्पेक्टेड कोविड फॉर द इफ percentage of sari sent, then it is sent to a triage or isolation ward for nasal and throat swab for COVID-19 RT-PCR. If patient comes positive, treat such patients at dedicated OT cath lab and isolation ward. If patient comes negative, then sent to respective departments. Suspected COVID non-sari patient sent to triage isolation ward for nasal and throat swab for COVID-19 RT-PCR. Same procedure if positive, treat such patients at dedicated OT cath lab and isolation ward. If COVID negative, sent to respective departments. All other patients are sent to the screening area 2. Screening area 2, non-suspected patients, investigate and keep in holding area. For stable patients, when they come negative, then patient will shift it to the main hospital. If comes positive, then it will shift it to the COVID hospital or dedicated COVID hospital. For unstable patients, require immediate treatment. Treat as COVID positive in dedicated OT labor room with full precautions. अगर कोई पेशेंट ऐसा है जिसका पहले जांच नहीं हो सकती है, इमरजेंसी है, तो उसको पूरी तरह से कोविड पॉजिटिव
मानते हुए डेडिकेटेड ओटी लेबर रूम या में ही जो है उसको इलाज दिया जाएगा. इफ कम्स पॉजिटिव देन शिफ्टेड टू द कोविड हॉस्पिटल. ऑल द मेडिकल एंड पैरामेडिकल स्टाफ शुड एंश्योर फुल सेफ्टी प्रोटोकॉल एज दे मस्ट यूज ट्रिपल लेयर सर्जिकल मास्क एंड कीप एटलीस्ट 2 meter distance between suspected patients and other patients. All the patients in this area must wear a mask. Care of hand sanitization must be taken care of. Care and sanitation of environments should also be taken care of. Any suspicious patient will be tagged as red and others as green. Again, red tag kisko dena hai? Fulfilling anyone or more of the points for screening, वही same points हैं. अगर इनमें से कोई भी positive है, yes है, तो उसको red tag दे देना है. Fever, checking using handgun and infrared thermometer, international travel within 28 days, contact with COVID-19 positive person or from hotspot area or large migration gathering evac center. Participation and or contact with tablighi jamaat within a month. All suspected healthcare workers. Screening for severe acute respiratory infections. Fever, cough, breathlessness for less than 10 days. Antibody testing for COVID-19 if available. Green tag, not fulfilling any one of the points for screening. Screen for fever using handgun and वही सेम है. अगर सब में नो है तो इसको ग्रीन टैग तो लास्ट में ही देंगे. इनको होल्डिंग एरिया में भेज देंगे और जांच करवा लेंगे. जो पेशेंट इमरजेंसी है उनको कोविड पॉजिटिव मान के ट्रीट करेंगे और जांच भेज देंगे. जो पेशेंट होल्डिंग एरिया में रुक सकते हैं, इमरजेंसी नहीं है, उनको जाँच करा के अकॉर्डिंगली उनको ट्रीट किया जाएगा. Red tag patients, these patients should be shifted with full precautions to suspected isolation ward or triage management ward. Red tag patients will be kept in these wards till the nasal or throat swab report or COVID-19 comes out to be positive or negative. It will take about 24 hours. These wards should have preferably separate chambers, rooms with separate toilets. If separate rooms are not available, patients should be kept at least 2 meter apart from each other. Suspected isolation ward or triage management ward. In this ward, nasal and throat swab of all the patients taken in viral transport medium and transported on ice cool chain for COVID-19 by trained healthcare professional with appropriate PPE, personal protection equipment kit, with gloves, maintaining infection control when collecting the samples and proper disposal of all waste generated. Red tag patients after 12 to 24 hours. If report is negative, treat as non-COVID patients. If report is positive, that is COVID positive, they should be treated in either of the following according to the diagnosis. Medical isolation ward, dedicated COVID positive OT, dedicated COVID positive cath lab. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone. All the medical and paramedical staff should ensure full safety protocol. Full team of treating patients will be on active quarantine and passive quarantine. All the areas should follow the strict protocol for safety and sanitation and disinfection. Training of all medical and paramedical staff is mandatory. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone safety. Strict protocol of safety for medical and paramedical staff and protocol for sanitation and disinfection is applicable to all places according to guidelines. Infection prevention control is a critical and integral part of managing such patients. It starts from the point of entry and standard precautions including hand hygiene, use of PPE,
kit and N95 masks and avoiding contact with the patients and patients' body fluids and secretion should be practiced. Droplet precautions should also be taken care of. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone. Dedicated equipment like stethoscope, infrared handgun, thermometers, and BP instruments. Standard precautions must also include prevention of injury, safe waste management, cleaning and disinfection of equipment. Environmental cleaning is a part of precaution and ensure disinfection procedure consistently and correctly. Biomedical waste management. All PPEs, face masks, and gloves worn during sampling to be incinerated, yellow bin. Rest of all plastics should be autoclaved in red bin. PPE kit, face mask, gloves, ये सब yellow bin में जाएंगे, जो है, और human anatomical जो भी है, वो सब जाएगा red yellow bin में. Red bin में plastic चीजें हैं, वो red bin में जाएंगे. Separate laundry facility should be available. Wherever possible, disposable sheet should be used. Laundry of active quarantine to be soaked in 0.5% hypochlorite for 30 minutes, followed by wash by hot water at 70 degrees Celsius. Departments like cardiology, gynecology and obstetrics, radiotherapy and dialysis units should follow the same protocol for staff's sanitation, disinfection, and protection. Cardiology department should have dedicated cath lab for COVID positive patients to be earmarked. Gynecology and obstetrics should have dedicated and fully equipped ward with separate entry exit, dedicated COVID positive OT, and labor room to be earmarked. All departments should have round-the-clock services with trained paramedical and medical staff. All dedicated OTs, cath labs, wards, labor rooms should have separate donning and doffing rooms. Disinfection. Disinfection of machines, bed seats, beds, and surrounding equipment should be done after each dialysis. All disposables, tubes, catheters should be disposed. Dialysis patient with acute kidney injury. In case of acute renal disease, if it is an emergency, bedside dialysis can be done following all standard precautions. Disinfection and sanitization of all machines and equipment must be performed as per standard protocol. Cardiology patient care for acute coronary syndromes. COVID symptoms can often overlap with cardiac symptoms, especially in cases with acute coronary syndrome. So extreme precautions to be taken while approaching these cases. It is important to rapidly identify and triage patients who have suspected COVID-19 infection and underlying cardiovascular disease. All such cardiac patients coming to emergency need screening for COVID-19 risk. What should be the screening strategy in the triage area based on history, symptoms, and the symptoms of breathlessness, cough, fear, contact, travel? Based on above, the exposure risk can be categorized according to the following. Low risk, no history of breathlessness, cough, fear, contact, travel. High risk, if above symptoms are positive, patient is on oxygen or abnormal X-ray, if available. However, cardiac and COVID-19 patients can often have an overplan of such symptoms, especially breathlessness, cough, and in times of possible community spread, history of contact and travel may not be very discerning in this regard. Ideally, all patients with acute coronary syndromes being considered for admission need to be lab tested for COVID before proceeding for admission.
The advantage of such an approach will be to avoid a retrospective diagnosis of a positive COVID-19 case after admission, which if happens means inadvertent exposure to a large number of healthcare workers as well as other patients. Catheterization lab rules, although to be avoided if a patient undergoes an urgent cardiac catheterization and COVID-19 test report is still awaited, the case be done with full precautions and PPE cover. Also, for all such cases, interventions should have concurrence of team faculty members, since each procedure puts all staff involved at considerable risk. Patients with severe acute respiratory distress syndrome, like picture, should not be brought to the catheterization laboratory. Patients with COVID-19 or suspected COVID-19 requiring intubation should be intubated prior to arrival in the lab. Make efforts to avoid emergent intubation in the catheterization laboratory, as this is an aerosol generating procedure with increased exposure to risk to the lab personnel. Deferment of all non-urgent procedures to reduce demand on beds, PPE, staff, and other resources. Disinfecting the cardiac catheterization lab. Ultraviolet light exposure to 56 degrees for 30 minutes. Lipid solvents, diethyl ether, 75% ethanol, chlorine containing disinfectants, peracetic acid and chloroform. Effectively inactivated COVID-19 organism while chlorhexidine is considered ineffective. Hydrogen peroxide 3% spray, mist fogging can be used for air disinfection. Instruments should be cleaned with 2000 mg per liter chlorine containing disinfecting solution or 1% hypochlorite and wiped with water after 30 minutes. The floor and wall 1.5 meter from the floor and below should be wiped with 2000 mg per liter chlorinated disinfectant solution and sprayed with 3% hydrogen peroxide again if necessary. After disinfection, the Hospital Infection Control Committee microbiology should be consulted prior to using the lab again. Gynecology and obstetrics protocols. We have dedicated and fully equipped ward with separate entry exit, dedicated COVID positive OT and labor room to be earmarked. Suspected pregnant COVID woman should be sent to triage area or suspected isolation ward. Nasal swab for COVID-19. Connect pulse oximeter. Take SpO2 hourly. Oxygen saturation should be more than 94%. All this should be done in complete precaution, wearing PPE kit and N95 mask. If not in labor, keep the patient there. If in labor, try to perform vaginal delivery. Otherwise, lower segment cesarean section in dedicated OT with all precaution. Cut short second stage of labor in vaginal delivery if patient is exhausted or hypoxic. Early cord clamping can be done. Lower segment cesarean section to be done preferably in a spinal or epidural anesthesia. Aerosol contamination can occur. Post delivery, patient should be sent to triage or suspected isolation ward. Best breastfeeding is debatable. Prefer expressed breast milk, otherwise mother can feed with full protection. जो लोअर सेगमेंट सिजेरियन सेक्शन करेंगे वो स्पाइनल या एपिड्यूरल एनेस्थीसिया में करेंगे, जीए में नहीं करेंगे. ट्रांसमिशन विद रिगार्ड टू वर्टिकल ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन फ्रॉम मदर टू बेबी एंटीनेटल और इंट्रापार्टम
Emerging evidence now suggests that vertical transmission is probable, although the proportion of infected and the significance to the neonate has yet to be determined. At present, there are no recorded cases of vaginal secretions being tested positive for COVID-19. At present, there are no recorded cases of breast milk being tested positive for COVID-19. Infection prevention and control, benefits of IPC, protecting yourself, protecting your patients, protecting your family, community, and environment. Elements of standard precautions, hand hygiene, respiratory hygiene, PPE as per risk, PPE donning and doffing, environment cleaning and disinfection, safe handling and cleaning of soiled linen, patient cloth, waste management. Hand hygiene. Wash hands when visibly soiled. Otherwise, use hand rub. Duration of the hand wash. Step 2 to 7. Duration is from 20 to 30 seconds. इसमें 15 to 20 सेकेंड लिखा हुआ है बट नाउ इट इज 20 to 30 सेकेंड. ड्यूरेशन ऑफ द एंटायर प्रोसीजर इज 40 to 60 सेकेंड्स. वेट हैंड्स विद वाटर फॉर द हैंड वॉशिंग. अप्लाई NF सोप टू कवर ऑल हैंड surfaces, then rub hands palm to palm. मैं आप लोगों को वैसे बता दे रहा हूँ, इसमें आपको दिख रहा होगा, इजिली याद रखने के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि एक फॉर्मूला है सुमन के. हम सबसे पहले अगर हैंड वॉश कर रहे हैं तो पानी जो हमारा हाथ अगर विजिबली हमको लग रहा है कि गंदा है तो हैंड वॉश करना कंपलसरी है. हैंड रब नहीं करेंगे उस समय, हम पहले हैंड वॉश करेंगे. इसके लिए सबसे पहले हम अपना हाथ रनिंग वाटर में टैप वाटर में धो लेंगे. उसके बाद हम काफ़ी मात्रा में सोप लगा लेंगे हाथों पर. सोप लगाने के बाद हम अगर हमारे एल्बो टैप है तो ठीक है, अगर एल्बो टैप नहीं है हमारे पास तो हम सोप को नल की जो टोंटी है उस पर भी लगा देंगे जिससे कि वो नल की टोंटी भी विसंक्रमित हो जाए. अच्छी तरह से सोप लगाने के बाद हम हाथों को सुमन के एस से है सीधा, इस तरह से सीधा, यू से उल्टा, इस तरह से मुट्ठी बना के, ए से अंगूठा, एन से नेल्स और के से कलाई. ये सभी स्टेप्स हमको दोनों हाथों में दोहराना है और हर स्टेप हमको 10-10 बनाना है. उसके बाद हम रनिंग टैप वाटर में अपने हाथ को धो लेंगे. ये सुमन के हमने आसानी से लोगों को याद रहे इसलिए सुमन के से बता दिया है. और जो हम हैंड रब करेंगे, हैंड रब करने के लिए हमको हैंड सैनिटाइजर होना चाहिए हमारे पास. हैंड रब तभी करेंगे जब हमारा हाथ विजिबली हमको साफ दिख रहा है, कुछ लगा नहीं है हाथ में. हैंड रब करने के लिए हमको हैंड सैनिटाइजर 3 to 5 ml हैंड सैनिटाइजर लेना होता है हाथ में. हैंड सैनिटाइजर को अच्छी तरह से हम पूरे हाथ में और कलाई में अच्छी तरह से लगा लें. उसके बाद वही सुमन के वाले स्टेप्स, ऐसे सीधा,
यू से उल्टा दोनों हाथों में, एम से मुट्ठी दोनों हाथों में, ए से अंगूठा दोनों हाथों में, एन से नेल्स, लास्ट में नेल्स ये करने के बाद लास्ट में कलाई, और इसमें हमको अबाउट 30 सेकेंड्स का टाइम देना है टोटल सभी स्टेप्स करने में। इस तरह से हमारा हैंड सैनिटाइजेशन कंप्लीट हो जाएगा। योर फाइव मूवमेंट्स फॉर हैंड हाइजीन बिफोर टचिंग ए पेशेंट, बिफोर क्लीन एसेप्टिक प्रोसीजर, आफ्टर बॉडी फ्लूड एक्सपोजर रिस्क, आफ्टर टचिंग ए पेशेंट, आफ्टर टचिंग पेशेंट सराउंडिंग्स। ये स्टेप्स ऑफ हैंड रब हैंड वॉश हैं। सबसे पहले रिमूव ज्वेलरी बिफोर हैंड रब हैंड वॉश, कुछ भी घड़ी या रिंग किसी भी तरह की कोई ज्वेलरी नहीं पहने। ड्यूरेशन फॉर हैंड रब इज फॉर 20 to 30 seconds एंड ड्यूरेशन फॉर हैंड वॉश इज फॉर 40 to 60 seconds। वॉल्यूम ऑफ हैंड सैनिटाइजर इज 3 to 5 ml। वॉल्यूम ऑफ सोप मेडिकेटेड एनएफ टू प्रोड्यूस लेदर। वेरी इंपॉर्टेंट, रब हैंड्स टूगेदर एंटिल ड्राई फॉर हैंड रब। रब ऑल सर्फेसिज थरोली डूइंग 6 steps। वैन इज हैंड हाइजीन अ मस्ट बिफोर टचिंग एनी डिवाइसेज इक्विपमेंट अटैच पेशेंट, इंडवेलिंग कैथेटर, एनी अदर ड्रेन, वेंटिलेशन इक्विपमेंट, ड्राइंग ए स्पेसिमेन, प्लेसिंग आई वी लाइन। After all above activities, after era handles, handling patient chart monitor, touching own nose, mouth, hair. Now we come to respiratory hygiene. Avoid patient care areas if you have a respiratory infection. Stay home if possible. Wear a mask during hospital visits. When you cough or sneeze, cover your nose and mouth with a tissue, or cough or sneeze into your elbow, not your hands. You can see this picture. Bend your elbow and sneeze or cough on your elbow. Wash hands with soap and water. Clean your hands after coughing or sneezing. PPE for use in health care for COVID-19. आप लोग देख रहे होंगे ट्रिपल लेयर मास्क है, N95 मास्क। हर एक को N95 मास्क पहनना कंपलसरी नहीं है। N95 मास्क कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स और कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स को ट्रीट करने वाले, डील करने वाले लोगों को N95 मास्क पहनना जरूरी है। बाकी लोगों के लिए ट्रिपल लेयर मास्क सफिशिएंट है। फेस शील्ड, आईज, नोज, माउथ, गॉगल फॉर आईज, गाउन कवर्स द बॉडी, एप्रन टू प्रोटेक्ट बॉडी, ग्लव्स for hands, hand wear, head cover for covering the head and hairs, gloves types and usage. Gloves do reduce degree of contamination of hands. Gloves may be non-sterile, non-powdered gloves, latex or nitrile. Gloves should always be inspected before use to check they are intact. Cotton gloves do not
mean complete protection. Small unnoticed tears may be present. Hand contamination can occur during glove removal. Hand hygiene must be practiced after glove removal. Uses of mask. Mask use N95 when examining the known positive patient, when taking samples from suspect cases, when doing bacterial cultures of respiratory samples from COVID-19 suspected cases in biosafety cabinets, when doing RNA extraction in biosafety cabinets. If N95 is not available, use triple layered surgical mask. Use triple layered for all other specimens. Do not touch front portion of mask with hands while or after working. Gown, single use, long sleeved flood resistant or reusable non-flood resistant gowns, plastic aprons to be used on non-flood resistant gowns. Quality depends on weight in grams per square meter, GSM value 40, 70, 95 GSM. Fabric strength test, tensility and strength test, seam and joint test to see if leakage can occur, moisture vapor transfusion test, synthetic blood penetration test. Eyewear. Goggles fit the face immediately surrounding the eyes and form a protective seal around the eyes. This prevents aerosols from entering under or around the goggles. Head covers and shoe covers. Shoe and head covers provide a barrier against possible exposure within a contaminated environment. They must be flood resistant and preferably of the same material as gown. Prerequisites before donning PPE. Wear a scrub suit or ICU dress before donning. Do a hand hygiene. Select PPE of correct size. Always put on PPE before contact with the COVID-19 patient. Wear PPE only in designated donning area. Donning and doffing area should be separate. Points to remember for PPE. Always remove PPE after completing the task. Disinfect the PPE components before discarding. Never use until instructed. Clean and disinfect before you use. Change PPE if it has any defect or gets contaminated during procedure. Remove carefully to avoid contamination infection. Do not touch PPE components from front after using. Never touch your face or anybody part while using PPE. Putting on or donning PPE, perform hand hygiene, put on scrub suit, ICU dress, put on protective pants, both shoes, covers, gown, inner pair of gloves, mask, head cover, eye cover, face shield, then outer pair of gloves. Putting off doffing PPE. Take out outer pair of gloves. Do hand hygiene over inner pair gloves with hand rub. Remove shoe cover. Disinfect with 70% alcohol. Do hand hygiene on inner glove with hand rub. Remove face shield, eye cover. Disinfect with 70% alcohol. Do hand hygiene again on inner gloves. Head gear, disinfect with 70% alcohol. Do hand hygiene again on inner pair of gloves with hand rub. Remove gown, disinfect with 70% alcohol. Do hand hygiene again on inner gloves
remove mask, disinfect with 70% alcohol, remove disposable pants, disinfect with 70% alcohol, remove inner pair of gloves, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene with hand rub. अभी हम आपको डोनिंग डॉफिंग का वीडियो दिखा रहे हैं. Steps of donning of PPE. First, remove all your jewelry, watch, wallet, belt, and keep it aside. Tie up your hair. Check all PPE are in place and not damaged. Shoe cover, gloves, gown, mask, eye shield, headgear. Cut the sellotape before donning. Then between the fingers, back of the hands, then fist, then rub both the thumb, then all fingertips and nail in placing in center of the palm. Do same for both the hands. Last, rub the wrist. The entire procedure will take around 20 to 30 seconds. First, wear shoe covers. You can use a chair to wear shoe covers. That chair should be allotted to the donning area. The shoe cover should be placed over the lowers. Then first wear inner gloves. जा रहे थे कि वीडियो देख रहा नहीं. नेक्स्ट वेयर गाउन्स. ओपन द गाउन. वेयर द गाउन्स स्लोली. Strap it at the back. Pull the gloves over the gown and tape the gloves so that inner gloves are in tight, secured position. Fold the sticky edge of the tapes so that it could be easily removed at the end of doffing. Now hold N95 mask over the palms. Put your hands below the strings. Rest the mask over the chin. Hold the lower back
and pull it at the back. Now hold the upper band and fasten the mask. Take two fingers to check the mask is snugly fit. Exhale three times to see there are no gaps. Now wear headgear and cover your hairs properly. Wear goggles and eye shield. By holding the it back, secure your eye shield or goggles. Now wear second pair of gloves. It would be better if inner and outer gloves are of different color to see any tears later. Now you are ready. So, हम आपको डॉफिंग का वीडियो दिखाते हैं. Doffing of personal protective equipments. Remove outer pair of gloves. Remove glove on one hand and roll the glove on another hand. Remove the second glove by rolling outwards. Discard it in red bin. Now use alcohol rub to clean your inner gloves. Perform all the steps of hand hygiene. First, remove shoe cover. You can use chair to sit and allot cover. You can use chair to sit and allot the chair for doffing area. The shoe cover is removed cautiously without touching outer area by inserting one finger inside and roll the shoe cover out. Decontaminate the shoe cover with 70+ ethanol spray. Discard it in yellow bin. Clean your hands again for decontaminating the inner gloves. Now remove face shield or eye cover by holding the strap from behind. Decontaminate with 70% ethanol. Very good. Clean your inner gloves again. Now remove headgear from behind. Insert a finger, pull it away by rolling it out. Decontaminate it with 70% ethanol spray. Discard the bin, yellow bin. Clean your inner gloves. Perform all hand hygiene steps. Now remove the cellotapes which were tied on the cuff of the gown and the gloves. Now remove the gown, open the knot, hold the gown from behind,
pulsing away to wrap it outwards. The gum should be away from the body. Decontaminate with 70% ethanol. Discard and yellow it. Clean your inner gloves again. Lastly, the mask to be doffed off. Hold the mask, the lower strap first, pull it from behind. Hold the strap on one hand. And now remove the upper strap. Decontaminate with 70% ethanol. Discard it. Yellow it. Now remove the inner pair of the gloves. Cautiously, by not touching your hands, insert a finger and remove outwards. Decontaminate with 70% ethanol. Throw in red pepper. आप लोगों ने डॉनिंग डॉफिंग देख लिया है Environment surface cleaning at trauma emergency includes beds, bed mattresses, patients, trolley, IV poles, machine trolley, ventilator surfaces, humidifiers, monitors, tubing surfaces. Surface cleaning has to be done 3 times in a day. Wear PPE kit before doing disinfection and cleaning procedures. First, clean thoroughly with detergent and water. With a clean cotton gauze piece, let it dry. If the cloth becomes dirty, then change the cloth. After drying, disinfect with 0.5% hypochlorite or bleaching powder solution. Several wipes may be required to disinfect a surface. Metal surfaces, disinfect with 0.5% hypochlorite or bleaching powder, followed by disinfection with 70% alcohol after 5 to 10 minutes. Floor and wall cleaning and disinfection are to be done with 7.35% hydrogen peroxide and 0.23% acid. Wash your hands with soap and water after doing PPE, doffing PPE. After doffing PPE, it is very compulsory to wash the hands. OT at trauma emergency. Sterilize and disinfect the OT after every infected surgery, COVID suspect positive patient surgery. Do fogging with hydrogen peroxide based infectant. Temp is 7.35%. Weight by volume, hydrogen peroxide, and 0.23% weight by volume per acetic acid or hydrogen peroxide with 0.01% weight by volume silver nitrate, IP, 10% weight by volume hydrogen peroxide. All surface needs to be disinfected properly with 0.5% hypochlorite. Walls and floors are to be disinfected with 1% hypochlorite bleaching powder solution. Cleaning of floors, remove gross soil visible to naked eye prior to cleaning and disinfection. If any needle or sharps are there in the floor,
segregate in puncture proof box safely. Biomedical waste ke four colored bins hote hain, shayad aap hi sab log jo ki aap log hospital chala rahe hain aap logo pehle se hi pata hoga. Yellow bin, blue, red and white. White puncture proof bin for the SARP met instruments. Use separate mop for different areas, lab area, corridors, offices. Do not use broom vacuum cleaners. Use dust control mop prior to waste mop. Do not lift dust mop off the floor. Use swivel motion. Never shake the mop. Minimize turbulence. Progress from the least soiled areas, low touch to the most soiled areas, high touch, and from high surfaces to low surfaces. Wash the mop under running water before doing wet mopping. An area of 120 square feet to be mopped before re-dipping the mop in the solution. Cleaning solution to be changed after cleaning an area of 240 square feet. Change more frequently in heavily contaminated areas when visibly soiled and immediately after cleaning blood and body fluids spills. इसमें ट्रिपल बकेट सिस्टम क्लीनिंग के लिए रखेंगे फॉर क्लीनिंग फॉर वॉशिंग रिंसिंग एंड सैनिटाइजिंग वी आर ए डिफरेंट बकेट एंड स्पंज और मॉप इज यूज फॉर ईच टास्क फॉर वॉशिंग फर्स्ट बकेट विद वाटर एंड डिटर्जेंट इज यूज ओनली फॉर दिस पर्पज एंड विल नॉट बी यूज फॉर रिंसिंग और सैनिटाइजिंग फॉर रिंसिंग सेकेंड बकेट विद वाटर ओनली विल बी यूज सोली फॉर दिस पर्पज A third bucket containing water and disinfectant solution shall be used for disinfection only. अगर आपके ambulance हैं तो disinfection of ambulance. Driver of ambulance must wear personal protective equipment. Patient and attendant should be provided with triple layer mask and gloves. अगर कोई COVID positive है In that situation, N95 mask will be wear. Disinfect all surfaces within ambulance with detergent and water followed by 1% hypochlorite solution and all metal surfaces to be also disinfected with 70% alcohol after using hypochlorite. Disinfect the floor of ambulance with 1% hypochlorite solution. After cleaning, If disposable pads are used, discard them in yellow bag. After cleaning, wash the cloth with detergent and sun dry. Lavender mop hands daily. All washed mop heads must be dried thoroughly before reuse. Clean sanitation cart and carts used to transport biomedical waste daily. All attachments of machines should be removed, emptied, cleaned and dried before storing. Laundering patient cloths. Place soiled cloths in designated container for laundering. Do not shake the cloths. Patient cloths laundry is to be done by dipping in 0.5% hypochlorite solution for 30 minutes, followed by washing with detergent and hot water of 70 degrees Celsius. Or the patient may dispose cloths in yellow bins for incineration. Safe handling and cleaning of soiled linen. Wear PPE before taking out dirty linen. Do not shake the linen. Carry soiled linen in covered containers or yellow color plastic bags to prevent spills and splashes. And confine the soiled linen to designated areas, internal storage area, until transported to the laundry. These bags must be labeled with a sign of coronavirus. Wash hands with soap and water after discarding PPE.
बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट लेबलिंग ऑफ वेस्ट ऑल वेस्ट हैज टू बी इन डबल लेयर्ड मेडिकल वेस्ट बैग्स. पहले हम लोग सिंगल लेयर्ड मेडिकल जो आपका जो वेस्ट होता था उसमें सिंगल उसमें रखते थे, इसमें डबल लेयर्ड में रखना है. ऑल वेस्ट हैज टू बी इन डबल लेयर्ड मेडिकल वेस्ट बैग्स. लेबल द वेस्ट हैज कोविड 19 वेस्ट. स्प्रे 0.5% हाइपोक्लोराइड टू डीकॉन्टामिनेट आउटर सरफेस. ये आपको बिन्स दिखाए जा रहे हैं जो आपका जो ब्लैक बिन होता है वो बायोमेडिकल वेस्ट का नहीं होता है. ये जनरल आपका जनरल जो नगर निगम नगर पालिका के कर्मचारी ले जाते हैं इसको. येलो बिन, रेड बिन, वाइट पंक्चर प्रूफ बिन एंड ब्लू जो बिन है, ये बॉक्सेज हैं, ये चार ये बायोमेडिकल वेस्ट के बैग्स हैं. येलो में आपको ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स, सॉइल्ड वेस्ट, एक्सपायर्ड और डिस्कार्डेड मेडिसिंस, सॉइल्ड लिनन, कॉन्टामिनेटेड. रेड वाले में कॉन्टामिनेटेड प्लास्टिक वेस्ट, रिसाइकलेबल वेस्ट. जो वाइट पंक्चर प्रूफ है उसमें वेस्ट सार्प्स इंक्लूडिंग मेटल्स. ब्लू में ब्रोकन और डिस्कार्डेड एंड कॉन्टामिनेटेड ग्लास इंक्लूडिंग मेडिसिन वायल्स एंड एम्पूल्स. ब्लैक बिन इज ओनली इन क्वारंटाइन एरिया, ऑफिस एरिया, ट्रॉमा इमरजेंसी एरिया. ट्रीट द नॉन इन्फेक्टेड रूटीन वेस्ट एज जनरल सॉलिड वेस्ट एंड डिस्पोज द लोकल म्यूनिसिपल एज पर SWM रूल. स्पिल मैनेजमेंट, वर्कर असाइंड टू क्लीन द स्पिल शुड वियर ग्लव्स एंड अदर पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट. मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिक मैटर ऑफ द स्पिल टू बी रिमूव्ड विद एब्जॉर्बेंट मटेरियल. सरफेस टू बी क्लीन टू रिमूव रेजिडुअल ऑर्गेनिक मैटर. यूज डिसइंफेक्टेंट हाइपोक्लोराइड 1% फॉर स्मॉल स्पिल्स एंड 10% फॉर लार्ज स्पिल्स. Cover the spill with absorbent cotton or cloth. Disinfect the surface with 10% bleach for 10 to 15 minutes. Now use cloth or cotton to absorb the spill. Collect the spill with scoop and discard it in the yellow or red bag. Spill should be discarded in the yellow bag. Finally, mop with detergent and water. Handling dead bodies. Fill all openings of dead body with cotton balls or gauze dipped in 1% hypochlorite solution. Remove all tubings and discard in appropriate bin. Wrap the body with double layer cloth soaked in 1% hypochlorite. Wrap again in leak proof wrapping sheet. Disinfect the surface with 1% hypochlorite. Transfer the body through separate passage to mortuary. Wear PPE while transporting. अगर किसी COVID positive patient की death हो जाती है तो immediately CMO Agra को inform करें. अभी हमारे साथ और लोग भी हैं. डॉक्टर रामविपुल शर्मा हैं. ये आपको बायोमेडिकल वेस्ट के बारे में और फॉर्म भरने के बारे में थोड़ा बताएंगे. ये भी ट्रेनर हैं हमारे साथ. डॉक्टर अतुल भारती हैं, ये मास्टर ट्रेनर हैं. ये भी थोड़ा सा ये भी समराइज करेंगे आप लोगों को. डॉक्टर रामविपुल शर्मा आप लोगों को चेकलिस्ट थोड़ा सा बताएंगे. आ जाए इसके बाद में करूँगी. सभी को नमस्कार. मैं सर ने अभी सारा आपको प्रेजेंटेशन बता दिया है और अब जो अगला प्रेजेंटेशन जो यहाँ पे लगाने जा रहे हैं वो चेकलिस्ट के ऊपर है. जो चेकलिस्ट पे जिसपे हॉस्पिटल का असेसमेंट होना है वो आपको दिखाएंगे अभी.
ये नहीं है, ये नहीं वाला नहीं है, नहीं है फोल्डर में है। पहले आप बात करिए। देखिए बेसिकली अभी हमें क्या क्या करना है, एक तो सबसे पहले हमें अपने हॉस्पिटल में एक इन्फेक्शन कंट्रोल टीम बनानी है। इन्फेक्शन कंट्रोल टीम, वो टीम क्या होगी, उस टीम में 4-6 मेंबर हो सकते हैं, और जिन जिन की ट्रेनिंग हो जाती है, जैसे आज जूम पे आप सबकी ट्रेनिंग हो गई है, या पहले यहाँ पे जो बैच हुए थे उनकी ट्रेनिंग हुई, तो जो ट्रेनिंग ले रहा है वो डॉक्टर नोडल ऑफिसर बनेगा उस टीम का, इन्फेक्शन कंट्रोल टीम का वो डॉक्टर नोडल ऑफिसर बनेगा, ठीक है। और उसमें नोडल के अलावा आप पैरामेडिकल स्टाफ को या नर्सिंग स्टाफ को भी ले सकते हैं, क्लीनिंग स्टाफ से भी आप ले सकते हैं। वैसे 4-5 लोगों की टीम बनानी है। वो टीम क्या करेगी, वो टीम हॉस्पिटल के अंदर सारा इन्फेक्शन कंट्रोल का जो प्रोसीजर है मॉनिटर करेगी, जैसे स्टरलाइजेशन प्रॉपर हो रहा है कि नहीं, स्टाफ पीपी का यूज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मॉपिंग कैसी चल रही है, सैनिटेशन ढंग से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और उसमें क्या क्या इशू आ रहे हैं, कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है तो प्रॉब्लम का भी डिस्कस वो टीम उसको शॉर्ट आउट करेगी, उसको ठीक करेगी। तो ये आप सब नोट कर लीजिए कुछ रजिस्टर्स, जैसा सबसे पहला रजिस्टर तो आपका हो गया इन्फेक्शन कंट्रोल टीम का जो आपको बनाना है, और आप अपने स्टाफ को जब भी ट्रेनिंग देंगे तो उस रजिस्टर में आप उसकी एंट्री भी कर दीजिए कि डे आज डेट इतने को हमने इन इन लोगों की ट्रेनिंग करी है इन्फेक्शन कंट्रोल के ऊपर, तो वो रजिस्टर एक आपका अलग से बनेगा। ये वो अब चेकलिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, वैसे तो ये अभी फॉर्मेट वही है जो हम भरते हैं, बट वो थोड़ा सा इसमें जैसे ऊपर लिखा है इसमें कैटेगरी में डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल, तो वो जो हम जो चेकलिस्ट यूज कर रहे हैं उसमें वो ये आएगा कि कोविड है कि वो नॉन कोविड है ना, वो कोई उससे मतलब नहीं है। आप जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं उसमें सारे मेन पॉइंट सारे वही वाले हैं, उसमें आपका हॉस्पिटल का नेम, एड्रेस, डिस्ट्रिक्ट, डिवीजन, स्टेट, ये सब आ जाता है। तो टाइप ऑफ हॉस्पिटल उसमें वो कैसा है वो उसमें आएगा, और इसमें आप देखेंगे लास्ट पॉइंट जो लिखा है वेदर द फैसिलिटी इज फंक्शनल, बीइंग मेड फंक्शनल फॉर कोविड, इसका मतलब वही है जो आप अब जो चेंजेस कर रहे हैं हॉस्पिटल में, जैसे आपने रेड जोन ग्रीन जोन बनाई, तो उसके लिए आपने एफर्ट्स करे हैं कि नहीं, तो वो ये चेक पॉइंट वो बता रहा है कि आपकी फैसिलिटी कोविड के लिए अब ये फंक्शनल या नॉन, ये आपने इसको फंक्शनल बनाया है कि नहीं बनाया, आपने कराया तो वो ऐसा आएगा। अब स्क्रीन पे देखिए बेसिकली आपको अभी करना क्या क्या है जो हॉस्पिटल में चेंजेस करने हैं। एक तो सबसे पहले आपको एक स्क्रीनिंग एरिया बनाना है। स्क्रीनिंग एरिया ये कहाँ बनेगा, जो आपका मेन एंट्रेंस है हॉस्पिटल का, जिससे हम हॉस्पिटल के अंदर घुसते हैं, जो मेन एंट्रेंस है वहाँ एक छोटा सा स्क्रीनिंग एरिया बनेगा। उसमें क्या होना चाहिए, एक टेबल हो, एक चेयर हो, और एक कोई पैरामेडिकल या कोई इतना वहाँ पे इस कैपेबिलिटी का कोई आदमी हो जो लोगों का टेम्परेचर थर्मल स्कैनर से ले सके, वहाँ टेम्परेचर वो ले लेंगे, और पेशेंट ने अगर मास्क नहीं लगाया है तो उसको मास्क लगवा देंगे या उसका मुँह कवर करवा देंगे किसी कपड़े से, मास्क से, और उसके हाथों को सैनिटाइज करा देंगे। इतना काम स्क्रीनिंग एरिया में हो जाएगा तब वो पेशेंट आपका अंदर हॉस्पिटल में आएगा। अंदर आके फिर जिस एरिया में पेशेंट को जाना है वो कहलाता है ट्रायज एरिया, वो भी आपके हॉस्पिटल एंट्रेंस में ही रहेगा। ट्रायज एरिया में आपका एक एग्जामिनेशन टेबल जो, और साथ में क्या कोई बेड भी डाल सकते हैं, एक बेड, एक एग्जामिनेशन टेबल अपने एरिया के हिसाब से, और
टेबल हो चेयर हो वहाँ किसी नर्सिंग स्टाफ को या पैरामेडिकल के बैठने के लिए। बेसिकली ट्रायज एरिया ये बताएगा कि अब वो पेशेंट जाना कहाँ है, वो आपका पेशेंट रेड जोन में जाना है, ग्रीन में जाना है, या आपके हॉस्पिटल में जैसे ऑर्थो चल रहा है तो ऑर्थो की ओपीडी में जाएगा, या गायनिक का है तो गायनिक में जाएगा, नेफ्रो का है तो नेफ्रो में जाएगा। तो एक तरह से पेशेंट को उसमें ट्रायज में आके मालूम पड़ेगा कि उसको जाना किस एरिया में जाना है। ट्रायज के बाद अभी सर ने फिर बताया आपकी दो जोन बनेंगी, एक ग्रीन जोन और एक रेड जोन। तो रेड जोन वाले जो सस्पेक्टेड पेशेंट्स हैं या जो इमरजेंसी में आ रहे हैं जिनके पास रिपोर्ट नहीं है कोविड की, या जो सस्पेक्टेड लग रहा है, तो आपका वो रेड जोन में वहां से वो ट्रायज के बाद वो जाएगा। तो जिस रेड जोन में वो जाएगा उसको एक तरह से आप होल्डिंग एरिया भी कह सकते हैं, है ना, या सस्पेक्टेड एरिया भी कह सकते हैं। तो अभी कोशिश करिए वो एरिया जो आप बनाएंगे सस्पेक्टेड एरिया या रेड जोन या होल्डिंग एरिया, उसमें बेड की संख्या थोड़ी ज्यादा हो, क्योंकि अब जरूरत उन्हीं की ज्यादा पड़ेगी। फिर अब टोटल आपके हॉस्पिटल में 20 बेडेड हॉस्पिटल है, तो उसमें से आपको जो रेड जोन वाले हैं वो बेड आप अपने लोड के हिसाब से फाइनलाइज कर लीजिए, वो हमारे सस्पेक्टेड केस वाले बेड हो जाएंगे, 6 हो 8 हो जितने भी हो। एक दो बेड हमको कंफर्म केस के लिए भी हॉस्पिटल में रखने हैं, कंफर्म केस के लिए। जैसे आपने किस कोई पेशेंट आ गया, एडमिट हो गया, उसका फिर आपने टेस्ट करवाया और वो पॉजिटिव निकल आता है, तब तक मीन टाइम वो रेफर हो या कहीं और जाए, एक दिन दो दिन हो सकता है उसको हॉस्पिटल में या नर्सिंग होम में रहना पड़े, उसके लिए एक कंफर्म्ड केस के लिए एक या दो बेड आपको रखने हैं। अच्छा, जिस एरिया में भी आप बेड रख रहे हैं, चाहे सस्पेक्टेड एरिया हो या कंफर्म वाला हो, जितने भी बेड हैं उनमें बेडों के बीच की दूरी 2 मीटर कम से कम रखनी है। ज़्यादा रखें तो और बेटर है, नहीं तो दो तो रखनी रखनी है। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, एक बेड छोड़ के एक बेड पर ही पेशेंट को एडमिट कराएं, या वहाँ से बेड हटवा ही दें तो वो ठीक रहेगा। ये वही इसमें चेकलिस्ट में वही दिखा रहा है, आइसोलेशन बेड फॉर सस्पेक्टेड केस, फिर ऑक्सीजन सप्लाई सेंट्रल है या बेड साइडेड है, उसका कॉलम इसमें है। जैसे अगर 20 बेडेड है हॉस्पिटल में तो कितने बेड पे सेंट्रल सप्लाई है, जैसे 10 पे है सेंट्रल तो 10 आ जाएगा इसमें, और बाकी 10 बेड साइड ऑक्सीजन सिलेंडर के थ्रू है तो वो उसमें आ जाएगा। आईसीयू अगर है तो आईसीयू बेड का कॉलम है, वेंटिलेटर का है, वेंटिलेटर सर्विस अगर आप दे रहे हैं तो कितने हैं वेंटिलेटर, इसमें सब में नंबर आने हैं। आईसीयू बेड में आईसीयू बेड के नंबर आ जाएंगे, वेंटिलेटर में वेंटिलेटर के नंबर आएंगे, सक्शन मशीन नंबर आएंगे, कितनी सक्शन मशीन है आपके पास, पल्स ऑक्सीमीटर कितने हैं, ऑक्सीजन मैनिफोल्ड है कि नहीं है, अगर सेंट्रल सप्लाई है तो मैनिफोल्ड होगा ही, तो नेबुलाइजर मशीन कितनी है, थर्मल स्कैनर कितने हैं, पीपीई किट कितनी है। पीपीई किट आप अपने लोड के हिसाब से हॉस्पिटल में रखनी है ना। फिर स्पिल ऑब्लिक मर्क्यूरी स्पिल किट, ये वही था जो सर ने बताया, अभी स्पिल हो जाए तो उसके लिए किट बना के रखनी है। स्पिल में कुछ भी हो सकता है, पेशेंट ने वॉमिट कर दी, यूरिनेशन कर दिया, थूक दिया कहीं पे, तो वो स्पिल कहलाता है। उसको मैनेज करने के लिए एक कोई छोटा डिब्बा बना सकते हैं, कोई कार्टून का बॉक्स भी बना सकते हैं या कोई प्लास्टिक बॉक्स बना सकते हैं, उसमें आप हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन का कोई एक बॉटल रखिए और साथ में स्पिल को एब्जॉर्ब करने के लिए कॉटन या टिश्यू पेपर वो रख सकते हैं, कैप मास्क ग्लव्स वो रखिए, क्योंकि उसका यूज करने के बाद ही आपको स्पिल को वो करना है, क्लीन करना है, तो उस तरह से हमें स्पिल किट भी बना के रखनी है। जहाँ पे स्पिल हो सकता है, जैसे वार्ड एरिया हो गया, नॉर्मली वार्ड में ही स्पिल होता है, तो ऐसे जो भी सस्पेक्टेड एरिया है वहाँ पे स्पिल किट एक एक आपको रखनी पड़ेगी। फिर लैब कोट एप्रन, उसके बाद हैवी ड्यूटी ग्लव्स एंड गमबूट्स और वेस्ट हैंडलर, जो भी वेस्ट हैंडलर्स हैं या जो हमारा क्लीनिंग स्टाफ है उनके लिए
हैवी ड्यूटी ग्लव्स, जो रबड़ के ग्लव्स होते हैं लंबे वाले वो, और गमबूट्स उनके लिए हो, क्लीनिंग स्टाफ के लिए। N95 मास्क कितने हैं? थ्री बकेट सिस्टम फॉर मॉपिंग है कि नहीं है? थ्री बकेट सिस्टम वही है जो सर ने बताया, एक छोटी सी ट्रॉली होती है जिसपे तीन बाल्टी रहती हैं, एक बाल्टी में साफ पानी, दूसरी में सर्फ का पानी और तीसरी में आपका डिसइंफेक्टेंट का सॉल्यूशन रहता है। तो तीनों ही सिस्टम हमको यूज करना है अब मॉपिंग के लिए। मॉपिंग यानी जो हम पोंछा जो लगेगा हॉस्पिटल में उसके लिए, पहले क्लीन में उसको मॉप को साफ कर लिया, फिर सर्फ वाले में डाल के साफ करते हैं, फिर डिसइंफेक्टेंट में उसको भिगो के फिर मॉप कराते हैं, पोंछा लगवाते हैं। ये थ्री बकेट सिस्टम है कि नहीं है उसके लिए पॉइंट, चेक पॉइंट है। फिर 1% हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन, सॉल्यूशन हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन आपके पास कितना है? ये यहाँ पे वो पूछ रहा है, एल्कोहल बेस्ड हैंड रब है कि नहीं है? है तो कितना है? लिक्विड सोप कितना लीटर है? या कुछ और डिसइंफेक्टेंट आप यूज कर रहे हैं तो वो कितनी क्वांटिटी में है? फिर उसके नीचे चेक पॉइंट है, डेडिकेटेड ब्लॉक में सेपरेट एंट्री है कि नहीं है? यस और नो, एंट्री या एग्जिट पॉइंट वाला है कि नहीं है? तो ये हमको एंट्री का इसमें ध्यान रखना है, जो हम रेड जोन बनाएंगे उसकी एंट्री एग्जिट बाकी और हॉस्पिटल से अलग हो, ये हमको देखना पड़ेगा, ये जरूरी चेक पॉइंट है। अगला चेक पॉइंट है वेदर फैसिलिटी हैज एडमिटेड कोविड पेशेंट, यस और नो, है तो कभी हुआ हो एडमिट हो यस आएगा, नहीं तो नो आएगा, होगा है तो वो शिफ्ट हुआ होगा। अगली स्लाइड में आप देख सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पूछा है, कोई स्पेस कितना है एडिक्वेट, आपने होल्डिंग एरिया बनाया है कि नहीं, स्क्रीनिंग एरिया बनाया है कि नहीं है, ट्राइज हॉस्पिटल में है कि नहीं है। फिर अगला आईसीयू के चेक पॉइंट है, आईसीयू अगर है हॉस्पिटल में तो ही भरना है, नहीं तो नॉन एप्लीकेबल हो जाएगा। तो वही आईसीयू में वही बता रहा है चेक पॉइंट, 2 मीटर का डिस्टेंस बेड्स के बीच में है कि नहीं है। ऐसे ही आपका नीचे कंफर्म्ड केस वाला जो मैंने स्टार्टिंग में बताया कितना डिस्टेंस है, और सस्पेक्टेड केस वही रेड जोन वाले में आपने बेडों के बीच में कितना डिस्टेंस रखा है, इसमें अभी 1 मीटर लिखा है बट हमको 2 मीटर लेके चलना है। इलेक्ट्रिसिटी, वाटर सप्लाई, बैकअप, ये सब तो होता ही है अमूमन आजकल सारे हॉस्पिटल्स में। हैंड वॉशिंग एरिया है कि नहीं है, हैंड वॉशिंग एरिया वार्ड में हो या किसी और ओपन स्पेस में हो जो इजीली एक्सेसिबल हो पेशेंट्स के लिए या उनके अटेंडेंट के लिए, जहाँ पे जाके वो हाथ धो सकें। टॉयलेट्स कितने हैं उसका चेक पॉइंट पूछा है। अच्छा, डेडिकेटेड स्पेस एम्बुलेंस के लिए है कि नहीं है? अगर एम्बुलेंस के लिए एम्बुलेंस है हॉस्पिटल में तो उसकी कोई स्पेस भी होगी जहाँ वो खड़ी रहती होगी, तो डेडिकेटेड स्पेस हो जाएगा। आइसोलेशन वार्ड का प्रोविजन है कि नहीं है, ये तो आपको बनाना ही पड़ेगा। फिर शू रैक रखा है कि नहीं बाहर वार्ड के अंदर, ऐसा नहीं लोग अपनी चप्पल पहन के ही जा रहे हो, तो शू रैक होना चाहिए, इससे वो अपनी बाहर की चप्पल बाहर उतार दें और अंदर वो चेंज करके जाएं। अगला कॉलम ड्रग्स में स्पेसिफिकली इनका 2-3 दवाइयों के ऊपर ही जोर है, जैसे कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनिन अवेलेबल है कि नहीं है, एंटीवायरल्स हैं कि नहीं है, एजिथ्रोमाइसिन है कि नहीं है और अन्य दवाइयाँ। सपोर्ट सर्विसेज में ये पूछेगा कि लैब सर्विस आप दे रहे हैं कि नहीं, अधिकतर तो लैब अगर है तो फिर उसकी थोड़ी सी व्यवस्था करनी पड़ेगी, नहीं तो रेफरल बाहर से कलेक्शन पॉइंट ही रहता है मोस्टली हॉस्पिटल में, तो उनके लिए VTM वायरल ट्रांसपोर्ट मीडियम वो सब अवेलेबल है कि नहीं है। अच्छा, डिसइंफेक्शन और स्टरलाइजेशन के लिए CSSD सेंट्रल सप्लाई स्टरलाइज सप्लाई डिपार्टमेंट होता है बड़े हॉस्पिटल में CSSD, या नहीं तो छोटे में आप अगर जो यहाँ पे आपका जो ऑटोक्लेव वाला रूम है जहाँ पे ऑटोक्लेव रखा होगा तो वही ऑटोक्लेव रूम मान लिया जाता है। फिर लॉन्ड्री के लिए मैकेनाइज लॉन्ड्री, या मैकेनाइज नहीं है तो लॉन्ड्री के लिए क्या सिस्टम हॉस्पिटल ने डेवलप करा है, इसमें ये जरूरी है अगर बाहर से कोई धोबी
आपके यहाँ से कपड़े सारे लेके जा रहा है धोने के लिए हॉस्पिटल के, तो कोई भी कपड़ा उसको ऐसे नहीं देना है धुलने के लिए। हॉस्पिटल से जितने भी कपड़े या लेनिन निकल रहे हैं आपका, वो लेनिन आपको हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन में 10 से 15 मिनट डिप करने के बाद ही अलग से जाने हैं धुलने के लिए। फिर डाइटरी सर्विस, किचन है कि नहीं है ये भी देखा जाता है कि सोशल डिस्टेंस मेंटेन रहे, ऐसा नहीं भीड़ ज्यादा रहती हो या अटेंडेंट ज्यादा आ जाते हो, ये हमको किचन में भी ध्यान देना है। ब्लड स्टोरेज यूनिट है तो एप्लीकेबल, नहीं नॉन एप्लीकेबल हो जाता है। रेडियोलॉजी में एक्सरे कौन सा है, मोबाइल है, स्टैटिक है, अल्ट्रासाउंड है कि नहीं है, सिटी स्कैन है कि नहीं है, ये यस और नो वाले पॉइंट है तो यस, नहीं है तो नो। गैस पाइपलाइन वही है आपका, ये सेंट्रलाइज मेडिकल एयर सक्शन ऑक्सीजन एप्लीकेबल है तो यस, नहीं तो नो। फिर आपका नीचे ऑक्सीजन सिलेंडर की, इसमें थोड़ा डिटेल मांगी जाती है कि जो मैनिफोल्ड में बाहर अगर सेंटर सप्लाई वाले हैं तो वो कितने हैं, सिलेंडर लगे हुए हैं, बैकअप में आपका कितना रहता है, छोटे सिलेंडर डी टाइप कितने हैं, बी टाइप कितने हैं, वही सब इसमें पूछा है, जनरल जानकारी है। फिर जो भी इंस्ट्रूमेंट इक्विपमेंट है उन एमसी या सीएमसी है कि नहीं है, मोस्टली अधिकतर जितना भी हमारा इलेक्ट्रॉनिक जो इक्विपमेंट आते हैं तो उनकी एमसी होती है। फिर ये जो पांचवा पॉइंट है इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, ये बहुत इम्पोर्टेंट है इसके लिए क्योंकि ये पूरी चेकलिस्ट और जो ट्रेनिंग सब इसी के लिए ही है। इसमें सबसे पहला चेक पॉइंट वही है कि आपने इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी या टीम बना ली है कि नहीं हॉस्पिटल में, ये जरूर सब बना लें और वो टीम मॉनिटर करे, ये सारा देखे अपने हॉस्पिटल में। फिर अगला चेक पॉइंट है कोविड ट्रीटमेंट गाइडलाइन है कि नहीं है, कम्युनिकेटेड एंड इम्प्लीमेंटेड। भले ही हम कोविड ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हैं बट गाइडलाइन हमारे पास कागज उसका होना चाहिए क्या ट्रीटमेंट है। फिर स्टाफ का मेडिकल चेकअप, अगर आपने पहले करा रखा है तो ठीक है, नहीं तो आप अपने ही हॉस्पिटल के ओपीडी वाले पर्चे पर स्टाफ का मेडिकल चेकअप करा सकते हैं और उसको रिकॉर्ड के लिए रख सकते हैं। क्वारंटीन ऑफ स्टाफ एज पर गाइडलाइन, अब ये जो चेक पॉइंट है इसमें दोनों ही चीजें पूछ रहा है, एक तो मेडिकल चेकअप भी पूछ रहा है और क्वारंटीन का पूछ रहा है। तो इस समय जो आपका स्टाफ जो काम कर रहा है वो इस समय एक्टिव क्वारंटीन की कैटेगरी में आता है और उसके लिए गाइडलाइन यही है कि वो हॉस्पिटल में ही स्टे करे या हॉस्पिटल के नियर बाय कोई ऐसा एरिया हो वहाँ पे भी आप अपने स्टाफ को स्टे करा सकते हैं, वो घर नहीं जाएगा, वो हॉस्पिटल में ही रहेगा, वहीं से वो अपना काम करेगा। फिर अगला चेक पॉइंट है कल्चर सर्विलांस, ये आप लोग कराते ही होंगे अपने ओटी लेबर रूम या आईसीयू से कल्चर पॉजिटिव आ रहा है नेगेटिव आ रहा है आपके इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए। वेस्ट मैनेजमेंट में आपका बायोमेडिकल वेस्ट के वो चारों बिन्स जो भी सर ने बताए थे वो चारों डब्बे हैं कि नहीं है और स्टाफ सेग्रीगेशन कर रहा है कि नहीं, ऐसा नहीं कि पीले का कचरा जो है वो लाल में डाल दिया, लाल का नीले में डाल दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। और वेस्ट को कलेक्ट करने के लिए ट्रॉली हॉस्पिटल के पास है कि नहीं है, जैसे आपका आईसीयू में जो वेस्ट निकल रहा है या ओटी से वेस्ट निकला तो वो इकट्ठा होके बाहर जहाँ एक जगह पर आप रखते हैं तो वो खुले में नहीं जाना चाहिए, वो एक कवर ट्रॉली हो उस ट्रॉली के अंदर डाल के उसको वो लेके जाना है। फिर डेली लिफ्टेड बाई सीडब्ल्यूटी है वैन, तो जो जेआरआर के थ्रू जो वैन आती है वो आ रही है कि नहीं उसका चेक पॉइंट है। फिर ह्यूमन रिसोर्स का कॉलम है, फिजिशियन कितने हैं, एनेस्थेटिस्ट कितने हैं, सर्जन कितने हैं, एनी अदर कोई और हो, जीडीएमओ कितने हैं, तो ये अगर ऑन कॉल है तो उनकी भी संख्या आप डाल के आगे रिमार्क में लिख सकते हैं ऑन कॉल। नर्सिंग स्टाफ कितना है, टेक्नीशियन कितने हैं, लेबोरेटरी, रेडियोलॉजी, डायलिसिस, डेडिकेटेड स्टाफ, एकोमोडेशन एंड ट्रांसपोर्ट सर्विस अवेलेबल, स्टाफ वहीं स्टाफ के एकोमोडेशन के लिए स्पेस है कि नहीं है, सर्विस प्रोवाइडर्स आर यूजिंग पीपीई एज पर प्रोटोकॉल्स, तो जो अभी वीडियो दिखाया था उसके अकॉर्डिंग स्टाफ को जानकारी हो और पीपीई को यूज और डिस्पोज वैसे ही करें।
कैपेसिटी बिल्डिंग में आपने अपने स्टाफ को कोविड 19 की ट्रेनिंग दी है कि नहीं दी है, जो आज यहाँ पे सारा डिटेल जो बताया गया है, आपको अपने स्टाफ को भी ट्रेनिंग इसकी करनी है। मूवमेंट एंड स्टेप ऑफ हैंड वॉशिंग, आपने हैंड वॉशिंग के स्टेप बता दिए, वियरिंग एंड रिमूविंग पीपी बता दी, स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस आपने बता दिए, स्पिल के लिए मैनेजमेंट आपने बता दिया, 1% हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन कैसे बनता है ये आपने बता दिया। अच्छा, हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन इस समय केन, जो केन आ रही है उसकी, वो 3% में अधिकतर आ रही है, या तो 10% आ रही है, या 5% की आ रही है, या फिर वो 4% की भी आती है, तो उसके हिसाब से हमको 1% सॉल्यूशन बनाना है। जैसे एग्जांपल मैं ले लूं आपसे, 10% का केन है आपके पास और आपको 10 लीटर सॉल्यूशन बनाना है, तो आप 9 लीटर पानी लेंगे और 1 लीटर हाइपो उसमें मिलाएंगे, तो आपका 1% का सॉल्यूशन 10 लीटर का बन जाएगा। तो वो स्टाफ को आना चाहिए कि 1% हमको कैसे बनाना है, बाकी डिसइंफेक्शन हम कर रहे हैं कि नहीं, ओपन सरफेस का, फॉल्स का, फ्लोर का, तो ये वही है जो इस समय आप सब स्प्रे करवा रहे हैं 1% हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन का। जो भी टचेबल सरफेसेस हैं, डोर हैंडल्स हैं या कोई ऐसे इक्विपमेंट हैं, टेबल टॉप है, फ्लोर्स हैं, वॉल्स हैं, तो ये सारा उसी का है। ऑटोक्लेव चलाना स्टाफ को आता है कि नहीं, वेस्ट मैनेजमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वही चेक पॉइंट्स हैं। वेंटिलेटर है तो स्टाफ ट्रेंड है कि नहीं है। सैंपल कलेक्शन ये उनके लिए है जो अगर लैब है आपके हॉस्पिटल में वहाँ पे आप जांच कर रहे हैं, नहीं तो नॉन एप्लीकेबल। डॉक्टर्स नर्सेज स्टाफ ट्रेंड हो गया कि नहीं। यूनिडायरेक्शनल मॉपिंग, ये वही है जो पोंछा लगेगा आपका, वो यूनिडायरेक्शन में लगेगा, सिंगल डायरेक्शन में, और अंदर से बाहर की तरफ लगेगा, ऐसा नहीं कि वो दाएं बाएं चलाएं। अवेलेबिलिटी ऑफ प्रोटोकॉल, तो ये सारे प्रोटोकॉल आपको प्रिंट आउट निकाल के A4 साइज में आप लगा सकते हैं, या पोस्टर भी लगा सकते हैं। जैसे अगर वेंटिलेटर है तो वेंटिलेटर का प्रोटोकॉल लगाओ, IPC का प्रोटोकॉल लगाओ, PPE का प्रोटोकॉल लगाओ, 6 steps ऑफ हैंड वॉशिंग का लगाओ, तो जहाँ जहाँ वॉश बेसिन है उनके ऊपर आप हैंड वॉशिंग का पोस्टर लगा दीजिए, जहाँ आपका स्टाफ PPE पहन रहा है वहाँ PPE का पोस्टर लगा दीजिए, ऑटोक्लेव के ऊपर ऑटोक्लेव का पोस्टर लग जाएगा, कितना टेम्परेचर है, कितना प्रेशर है, कैसे चलाना है, तो वही प्रोटोकॉल ये यहाँ बता रहा है कि वो आपके हॉस्पिटल में वो पोस्टर या वो प्रिंट आउट वो उस जगह पर लगा होना चाहिए। कुछ कोविड के रिगार्डिंग आप IEC या पोस्टर लगा सकते हैं। अच्छा, बायोमेडिकल वेस्ट के जहाँ पे डस्टबिन रखे हैं उनके ऊपर उनके सेग्रीगेशन का पोस्टर लगा दीजिए ट्रॉली में उसमें। और बायोमेडिकल वेस्ट की बात और ध्यान रखनी है, जब बाहर आपका ऐसा अगर कोई रूम है, क्योंकि वो वैन वाला सब आपके पूरे हॉस्पिटल में घूम के तो इकट्ठा करेगा नहीं, आप कहीं बाहर ऐसी जगह पे सब इकट्ठा करके रखेंगे जिसके उसकी गाड़ी आए और वो लेके चला जाए, जहाँ पे भी आप स्टोर कर रहे हैं वो बंद रूम होना चाहिए और उसमें बाहर एक लॉक भी होना चाहिए, ताला लगाओ, नहीं तो होता क्या है खुले में वो रखा रहता है और इधर उधर फैल जाता है या चला जाता है, तो उसमें बाहर ताला होना चाहिए उस रूम में। डेटा मैनेजमेंट, इसमें 1 अप्रैल से हम डेटा लेते हैं कि अभी तक कितने टोटल एडमिशन हो गए, टोटल नंबर ऑफ डिस्चार्ज कितना है 1 अप्रैल से, कुछ पॉजिटिव अगर है तो कितने पॉजिटिव हुए, बाकी आपके नेगेटिव तो हैं ही, आपने अगर कोविड पेशेंट की जो डिस्ट्रिक्ट सर्विलांस ऑफिसर है उनको इन्फॉर्मेशन दी है कि नहीं दी है, और आपके हॉस्पिटल में कंप्यूटर या ब्रॉडबैंड कनेक्शन है कि नहीं है, तो ये वो चेक हम लोग भरते हैं। और ये IMA ग्रुप पे भी ये चेकलिस्ट शेयर करी हुई है, इसको देख, ये हालांकि भरनी हमें ही है, बट इसकी एक कॉपी आप अपने पास भी भर के रखिए, है ना, तो हम लोग विजिट पे आते हैं तो उसको वेरीफाई कर लेते हैं। तो कुछ रजिस्टर्स हैं, आप लोग चाहें तो नाम नोट कर लें, तो आप लोग बना लें तो
आपके लिए आगे ही बेनिफिशियल रहेगा। जैसे कि इन्फेक्शन कंट्रोल टीम का मैंने बताया, उसका रजिस्टर बनवा लीजिए। एक क्लीनिंग का रजिस्टर बनवा लीजिए, जो सफाई होती है दिन में 3 बार या 4 बार जब भी होगी उसका, वो क्लीनिंग का रजिस्टर बन जाएगा। एक एम्बुलेंस रजिस्टर बनेगा आपके हॉस्पिटल में, अगर खुद का एम्बुलेंस है तो हो सकता है उस पर रजिस्टर बना हुआ हो, एम्बुलेंस कहाँ से गई, कहाँ से पेशेंट को लाई, उसका डिटेल। और अगर एम्बुलेंस नहीं है तो कोई दूसरी, अगर एम्बुलेंस बाहर की भी पेशेंट ला रही है तो वो उसकी एंट्री भी हो जाए, वो एम्बुलेंस रजिस्टर एक बनना है। ओपीडी रजिस्टर, आईपीडी रजिस्टर तो मोस्टली सभी जगह बनता ही है, पर उसको थोड़ा सा एलेबोरेट कर दीजिएगा, पेशेंट का डिटेल अच्छे से आ जाए और उसके कॉन्टेक्ट में कौन से डॉक्टर या नर्सिंग स्टाफ आया उसका और उसमें रेफरेंस मिल जाए। एक रेफरल रजिस्टर भी बनाना है, कोई अगर पेशेंट आप रेफर कर रहे हैं अपने हॉस्पिटल से बाहर किसी हायर सेंटर में या ऐसी जगह पर, अगर मैनेज नहीं हो रहा है आपके हॉस्पिटल में, उसको आप कहीं और रेफर कर रहे हैं तो रेफर रजिस्टर भी बनना है। और एक BMW बायोमेडिकल वेस्ट की लॉग बुक, वो भी अगर सभी जगह होगी, नहीं है तो वो आप बनवा सकते हैं। थैंक यू, मेरे को यही सारी बातें बतानी थी। और BMW की लॉग बुक होगी और लॉग बुक भरने की जिम्मेदारी इन्हीं की होती है। अब डॉक्टर अतुल भारती जो मास्टर ट्रेनर है, देखिए ये थोड़ा सा सेशन लेंगे। BMW की लॉग बुक सभी हॉस्पिटल में होगी, होना कंपलसरी है, और उस लॉग बुक को भरने की जिम्मेदारी आप ही की है। जो JRR वाला जो आता है लेने के लिए आपका बायोमेडिकल वेस्ट, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी इस बात की नहीं है कि आपकी लॉग बुक भरे। आपके हॉस्पिटल में आप किसी व्यक्ति को इस बात के लिए नॉमिनेट करेंगे जो बायोमेडिकल वेस्ट का मैनेजमेंट देखेगा और वही लॉग बुक को भरेगा, कितना वेट है, क्या है, प्रॉपर उसमें भरा होना चाहिए लॉग बुक में। डॉक्टर अतुल भारती आपको समराइज करेंगे थोड़ा। देखिए इसमें भी अब बताया गया था कि स्टाफ को एक्टिव और पैसिव क्वारंटाइन में रहना है, तो आप अपने क्या स्टाफ को जो आपने देख लिया आपके यहाँ कितना स्टाफ है उसकी एक्टिव और पैसिव, देखिए आपके यहाँ कितना है, जो रेड जोन का स्टाफ होगा उसको एक्टिव और पैसिव क्वारंटाइन में रहना है, जो प्रेजेंट में अगर आपका स्टाफ काम करेगा वो एक्टिव क्वारंटाइन में रहेगा। तो एक्टिव क्वारंटाइन का जो स्टाफ रहेगा उसका सेपरेट आपके हॉस्पिटल में ही अलग से रूम हो, अगर नहीं है तो आप उसके लिए अलग से कहीं होटल में या कहीं मैनेजमेंट करेंगे। वो स्टाफ सिर्फ एक्टिव में है, क्वारंटाइन में ही काम करेगा, वो आपके रेड जोन में काम करेगा, उसका ग्रीन जोन से कुछ काम स्टाफ से कोई लेना देना नहीं, ना वो अदर स्टाफ से मिलेगा। जैसे मान लीजिए किसी स्टाफ की आपकी 8 से 2 की ड्यूटी लगी है, जब उसकी ड्यूटी 2 बजे खत्म हो जाएगी, वो सीधे अपने जहाँ उसका आपने रहने का स्थान बनाया है वहीं रहेगा। वो अब शाम को अगर वो किसी से मिलता है तो रेड जोन में जो स्टाफ काम कर रहा है उसी से मिल सकता है, अदरवाइज ग्रीन जोन के स्टाफ से नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब ये एक्टिव जो क्वारंटाइन हो गई, आप मैक्सिमम 14 दिन तक उससे काम करा सकते हैं, मिनिमम 7 दिन तक, वो आपके स्टाफ की है कि आपके पास स्टाफ कितना है। अगर आपके पास स्टाफ कम है या ज्यादा, वो डिपेंड, ड्यूटी आपने अगर 7 दिन की कराई एक्टिव में रहेगा, 7 दिन आपका काम करेगा। और लेकिन एक्टिव का आप 7 भी कर सकते हैं, 14 कर सकते, लेकिन पैसिव क्वारंटाइन में जब वो जाएगा वो फिक्स है, वो 14 दिन ही जाएगा। वो 14 दिन जब पैसिव में जाएगा वो उसका रहने का स्थान ऐसा होगा, लेकिन वो जो ड्यूटी में एक्टिव लोग काम कर रहे हैं वो उन लोगों से नहीं मिलेगा। मतलब जो एक्टिव में प्रेजेंट में है तो वो अपना सेपरेट, और अगर उसी हॉस्पिटल में पैसे में भी है तो दोनों आपस में एक दूसरे से नहीं मिलेंगे। और पैसे का क्वारंटाइन जो होगा वो पूरा 14 दिन का होगा, कोई भी अपने घर भी नहीं जाएगा, उसको ये पहले पता होना चाहिए। मतलब क्लियर कट ये है कि एक्टिव का क्वारंटाइन का जो आपका स्टाफ होगा वो क्लियर कट एक्टिव जोन में ही रहेगा, एक्टिव जोन के स्टाफ से मिलेगा, अदरवाइज पैसिव से भी नहीं मिलेगा, ग्रीन जोन के स्टाफ से भी नहीं मिलेगा। क्लियर हो गया सबको। इसके बाद एक बात क्लियर होना चाहिए, पीपी किट जो जहाँ डॉपिंग करेंगे इससे देख लीजिए, एग्जिट एंट्री वाला जो आपको बताया गया था, ऐसा ना हो कि आपने डॉपिंग एरिया करा दिया और उससे पहले उसी एरिया से कोई पेशेंट गया हो
और आपने पीपी किट उतार दिया आपके स्टाफ ने और उसका उसी रास्ते से आपको उसके बाहर जाना है, तो वो जो जिस एरिया होगा जाना, क्योंकि आपको ना उस समय मास्क होगा क्योंकि आपने उतार दिया है, आपके पास ना ग्लव्स होंगे, ना तर्पेलियर मास्क होंगे, ना सर्जिकल मास्क, तो उस एरिया आप संदिग्ध थोड़ा सस्पेक्ट हो सकता है उससे पहले अगर कोई पेशेंट गया हो, तो जो ड्रॉपिंग एरिया है वो इतना थोड़ा हटके बनाए जिससे वहां से पेशेंट या कोई एंट्री ना किया हो, जिससे आप अपने चैम्बर में पहुंच जाए और दूसरे दोबारा आप अपने मास्क ग्लव्स ये यूज कर सकें। ठीक है, एक चीज रहेगी बताइए। अब आखिरी सेशन में है तो जब हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन आंसर सेशन लेने से पहले एक मैं लिंक आपके साथ शेयर कर रहा हूँ चैट बॉक्स में, फिल कर दीजिए ताकि आपका जो गूगल फॉर्मेट एक फिल हो जाएगा और फिर वन टू वन करके हम लोग एक एक करके अपना अपना माइक ऑन करेंगे और अपनी क्वेरीज पे बात कर लेंगे। हेलो या गुड इवनिंग, रेज हैंड वाले किसी का रेज हैंड हो तो पहले उसके सवाल कर लेते हैं फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। मेरा ख्याल है मेन उस पे रहने दो। जी सर उसी पे रहने दो। नहीं कंप्यूटर शेयर तुम लोग करते ना, वो तो शेयर जैसा था वैसा। हम लोग हैं जगतपाल सिंह, डॉक्टर जगतपाल सिंह। जी सर नमस्कार। सर नमस्कार। सर मेरे दो क्वेरीज हैं कि ये पहला क्वेरी है कि सर हम ये जो गाइडलाइंस हैं अभी ये हॉस्पिटल्स के लिए बनाई गई हैं, तो जो लोग क्लिनिक करते हैं जो अलग से सिंपल ओपीडी करते हैं उनके लिए गाइडलाइंस अलग से बताएंगे सर या अभी ओपीडी चालू नहीं करना है। दूसरा क्वेश्चन ये है सर कि जैसे हम हॉस्पिटल्स में काम करते हैं ऐसे केस में जब हम सस्पेक्ट पेशेंट्स को देखने जाते हैं और उस कंडीशन में हम पीपी किट पहनकर मरीज को देखते हैं जिसका टाइम पीरियड 15 मिनट से कम है, तो हम डॉक्टर्स को क्वारंटाइन में जाना है या नहीं जाना है। डॉक्टर प्रदीप शर्मा क्वेश्चन समझ में आ गए। देखिए ओपीडी आप कर सकते हैं अगर आपका एरिया हॉटस्पॉट जोन में नहीं है। जी सर हॉटस्पॉट जोन में कोई भी एक्टिविटी नहीं की जा सकती, वहाँ कोई ओपीडी नहीं कर सकता है, किसी प्रकार का हॉस्पिटल नहीं रन कर सकता है, हॉटस्पॉट जोन में एरिया आ जाता है। जी सर पहले तो आपका ये क्वेरी खत्म हो गई। जी जी दूसरी क्वेरी आपकी थी क्वारंटाइन वाली। हाँ सर दूसरी क्वेरी बेसिकली स्पेशली ये है कि जैसे हम जस्ट सस्पेक्ट पेशेंट्स को देखते हैं नॉन कोविड हॉस्पिटल्स में मोस्टली तो नेगेटिव ही पेशेंट्स रहते हैं, पर बाय चांस नहीं। देखिए सुनिए आप, ऐसा नहीं है कि नॉन कोविड हॉस्पिटल में नेगेटिव पेशेंट ही आते हैं। जी सर तमाम सारे एसिम्प्टोमेटिक हैं पेशेंट जिनको कोई सिम्टम नहीं है, जिनको कोई भी सिम्टम नहीं है, तमाम ऐसे लोग घूम रहे हैं। जी सर इसलिए अगर आप ओपीडी रन केवल ओपीडी रन करने की बात कर रहे हैं तो भी आपको जो है 2 मीटर डिस्टेंसिंग का नॉर्म आपको याद रखना है। पहली चीज पेशेंट को दूर से ही आपको सबसे पहले इसके सिम्टम्स वगैरह और सारी चीजें आपको फाइंडिंग ले लेनी है, स्क्रीनिंग करा लें, खुद कर लें स्क्रीनिंग दूर से ही, एक ऐसा कुछ बना लें रस्सी वगैरह बांध दें या कुछ कर दें जिससे कि पेशेंट एकदम से आपके पास बगल में ही सामने ना आकर के बैठ जाए तुरंत। जी पेशेंट मास्क लगाए हुए हो जी, आप भी मास्क लगा करके और ग्लव्स पहन करके बैठे जी, और पेशेंट को एग्जामिन करने में पूरा स्क्रीनिंग करने के बाद पेशेंट को एग्जामिन बहुत शॉर्ट टाइम में जल्दी से जल्दी एग्जामिन कर लें और एग्जामिन करने के तुरंत बाद ही आप अपना हैंड सैनिटाइजेशन कर लें इमीडिएटली। जी जी सर ये सारी प्रोसीजर्स करने पेशेंट देखिए स्क्रीनिंग में इसमें भी स्क्रीनिंग करनी होगी ओपीडी में भी, अगर कोई भी पेशेंट सस्पेक्टेड है जी तो उसकी आपको कोविड की लिए जांच करानी होगी, आरटीपीसीआर की जांच करानी होगी। जी अगर ये सारी प्रिकॉशंस लेने के बावजूद भी कोई पेशेंट बाद में पॉजिटिव निकलता है तो हमको ओपीडी बंद करना है क्या करना है या देखिए मैंने उस संबंध में पूरा आपको बता दूं कि अगर कोई पेशेंट जो है पॉजिटिव निकल आता है जो आपके यहाँ आया है चाहे वो हॉस्पिटल में हो चाहे उसमें हो, तो 24 आवर्स के लिए आपको उसको बंद करना पड़ेगा।
जी 12 घंटे के अंतराल पर ब्लड डिसइंफेक्शन किया जाएगा जी 1% हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन से, और बाद 24 घंटे के बाद दोबारा से आप खोल सकते हैं डिसइंफेक्शन होने के बाद प्रॉपर जी। हॉस्पिटल में ये है, हॉस्पिटल में ये है कि अगर किसी हॉस्पिटल में कोई भी पेशेंट जो है वो कोविड पॉजिटिव आ जाता है तो उसके दाएं बाएं वाला पेशेंट और आगे पीछे का पेशेंट उनको हाई रिस्क पेशेंट मानते हुए माना जाएगा, और जो पेशेंट था कोविड पॉजिटिव उसको तो सेपरेट पहले ही कर दिया जाएगा और उनको भी हाई रिस्क पेशेंट मानते हुए उनको जोन में रखा जाएगा रेड जोन में जो है, और उनकी भी जांच भेज दी जाएगी कोविड के लिए। अगर कोविड की जांच उनकी पॉजिटिव आ जाती है तो उनको कोई डेडिकेटेड हॉस्पिटल में शिफ्ट कर भेज दिया जाएगा, अगर नेगेटिव आ जाती है उसके बावजूद भी उनको 14 दिन तक जो है अलग रखा जाएगा, क्वारंटाइन पर रखा जाएगा, और जो बाकी के पेशेंट होंगे उस वार्ड में वो लो रिस्क पेशेंट होंगे, लो रिस्क पेशेंट्स को भी हम और जनरल पेशेंट से मिक्स नहीं करेंगे। जो हमारे हाई रिस्क पेशेंट थे अगर वो नेगेटिव आ जाते हैं तब हम उनको मान सकते हैं कि हाँ ये पेशेंट हमारे इन्फेक्टेड नहीं हुए हैं, लेकिन अगर हाई रिस्क पेशेंट हमारे पॉजिटिव आ गए तो लो रिस्क पेशेंट भी हमारे पॉजिटिव हो सकते हैं। डॉक्टर प्रदीप बस ऐसा शॉर्ट आंसर चलते रहने थे, इन्होंने एक चीज पूछी जी ओपीडी के बारे में, ओपीडी का मैंने बता दिया, ओपीडी के लिए कोई प्रॉब्लम तो नहीं है खोलने में बंद करने में? नहीं ओपीडी खोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वही है कि अगर आपका हाँ पूरे फुल प्रिकॉशन के साथ आप पेशेंट को देखें और वहां पर जहां पर पेशेंट बैठ रहे हैं वहां भी फिजिकल डिस्टेंसिंग 2 मीटर का होना चाहिए, ये नहीं है कि पेशेंट आए और बिल्कुल सट सट के बैठ रहे हैं। ठीक है जितने भी पेशेंट आ रहे हैं कोई भी आदमी हैंड सैनिटाइजेशन करने वाला होना चाहिए आने वालों का सभी का। डॉक्टर प्रदीप मोस्ट प्रोबेबली हम लोग सेम से क्वेश्चन अभी लगातार मिलेंगे, अभी बहुत रेज हैंड है। डॉक्टर अंकित वाशने, डॉक्टर अंकित वाशने, डॉक्टर अंकित वाशने डॉक्टर सुभाष चंद्र गुप्ता सर नमस्कार। नमस्कार सर, अंकित वाशने हूं मैं। अच्छा अंकित तुमको वो किया था तुमने बात, चलो आप अनम्यूट हो गए, तुम अनम्यूट हो गए, बोलो बोलो। हाँ सर दो क्वेश्चन पूछने, एक तो सर सोडियम हाइपोक्लोराइड के सिवा अगर हम लोग D125 या D256 जैसे सोल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं क्या ये सही है या गलत है? नहीं देखिए ऐसा है जो COVID-19 के केसेस में जो गाइडलाइन है वो मैंने आपको पूरी बता दी है। ठीक है सर। दूसरी सर मेरे को, मैं बेसिकली रिप्लेसमेंट सर्जरीज करता हूँ, तो मेरे पेशेंट जाते हैं टेलीमेडिसिन से अपना कोविड टेस्ट करा के आते हैं, सिंगल पेशेंट सिंगल हॉस्पिटल में सिंगल यूनिट में रहता है और कोई भी दूसरा पेशेंट आता नहीं है उस जगह पे, तो क्या उसके लिए भी मुझे रेड जोन ग्रीन जोन फॉलो करना है जब वो कोविड नेगेटिव है? मेरे पेशेंट्स अपॉइंटमेंट के साथ ही आते हैं विदाउट एनी क्या कहते हैं विदाउट रिपोर्ट, वैसे भी नहीं आते हैं मेरे पास। नहीं रिपोर्ट देखिए अगर 14 दिन से पुरानी है। नहीं नहीं सर 2 दिन की रिपोर्ट रिलायबल नहीं है। हाँ अगर 2 दिन की है तो ठीक है, तो कोई बात नहीं। 2 दिन पेंडिंग है उन लोगों के, वो टेस्ट करा के आएंगे, सिंगल पेशेंट एक ही हॉस्पिटल में रहेगा, कोई और पेशेंट नहीं देखा जाएगा ना लिया जाएगा उस टाइम पे, एंड देन कोई दिक्कत नहीं है फिर जी। इमरजेंसी पेशेंट नहीं लेते कोई? इमरजेंसी पेशेंट नहीं लेते कोई? फ्रैक्चर केसेस में नहीं करता हूं सर। नहीं अंकित का क्वेश्चन केवल इतना सा है कि अगर हम पेशेंट्स को पहले से स्क्रीन कर लिया उसके बाद हॉस्पिटल में लिया तो क्या कोई परेशानी है उसको लेने में या कुछ उसके लिए स्पेशल प्रिकॉशंस लेने हैं? अंकित यही सवाल पूछना चाहते हो? परेशानी नहीं है कोविड, हां जी सर, अगर कोविड पॉजिटिव नहीं है वो और उसकी RT-PCR की रिपोर्ट है आपके पास, आप जैसा कह रहे हैं कि 2 दिन पहले कराया और वो नेगेटिव है तो कोई बात नहीं है, फिर आप उसको जनरल पेशेंट ही आप उसको ग्रीन टैग दे करके ही आप ट्रीट करेंगे। ओके सर थर्ड क्वेश्चन एक है सर, पेशेंट मेडिकल कॉलेज में ट्रीट हुआ है अंडर कोविड
मेडिकल कॉलेज से उसको घर भेज दिया गया है आफ्टर प्रॉपर टू रिपोर्ट्स नेगेटिव. अब पेशेंट कॉन्टेक्ट कर रहा है सर्जरी के लिए, इस पेशेंट के लिए क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए हमारे को? पेशेंट ने कितने टाइम पहले नेगेटिव हुआ है सर? 4 दिन पहले मेडिकल कॉलेज से डिस्चार्ज हुआ है. नहीं, 4 दिन पहले मेडिकल कॉलेज से डिस्चार्ज हुआ है. हाँ जी. पहले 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 वो पॉजिटिव था. हाँ जी सर. एमसीएच बिल्डिंग में उसका ट्रीटमेंट चला है. हाँ, तो 14 दिन क्वारंटाइन में रहेगा. 14 दिन क्वारंटाइन में रहेगा. नेगेटिव आने के बाद भी 14 दिन होम क्वारंटाइन में रहेगा, उसके बाद ही उसको वो किसी से मिल सकता है. अच्छा जी सर, ठीक है सर, थैंक यू. डॉक्टर उद्धव बंसल. हाँ सर. हेलो. हेलो जी. हाँ सर, मैं सर्जन हूँ. मेरा ये क्वेश्चन है कि सपोज हमने कोई सस्पेक्टेड कोविड पेशेंट हमने इमरजेंसी में ऑपरेट कर दिया, उसका हमने स्वाब भिजवा दी, आरटीपीसीआर टेस्टिंग भिजवा दी, 2 दिन बाद उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है, तो डॉक्टर को भी 14 दिन क्वारंटाइन जाना पड़ेगा? वो अपनी ओपीडी और काम नहीं कर सकता है कि वो अपना रेगुलर काम कर सकता है डॉक्टर अपना? देखिए, ऐसा है जिसमें मैंने पहले ही बता दिया था कि 2 मीटर से कम डिस्टेंस पर और 15 मिनट से ज्यादा अगर कोई भी व्यक्ति कांटेक्ट में आया है तो वो हाई रिस्क पर है. और हाई रिस्क पर जो भी होंगे, चाहे वो आपका स्टाफ हो या आप हो, कायदे में आपको क्वारंटाइन करना होगा और अपनी जांच आरटीपीसीआर की जांच भी करानी होगी. हाँ, पूरे प्रिकॉशन लेके करिए, पीपीई किट पहन के करिए, फिर भी सर्जन को 14 डेज क्वारंटाइन जाना पड़ेगा सर? नहीं, अगर पीपीई किट पहन करके आपने सबने करी है और पीपीई किट नहीं, आप तो ये कह रहे हैं पहले तो आपने नहीं कहा पीपीई किट पहन के किए. नहीं सर, सारे तो आप कह रहे हैं पीपीई किट पहन के किए. नहीं, देखिए, अगर पीपीई किट पहन करके करी है आपने जांच बिल्कुल पूरी तरह से, तब भी आपको क्वारंटाइन तो करना ही पड़ता है, क्योंकि हमारे यहाँ भी जो पॉजिटिव पेशेंट्स को डील करते हैं उसको, उनको सभी को क्वारंटाइन कराया जाता है 14 डेज का. पीपीई किट पहन करके ही काम करते हैं सभी लोग, इवन देन उनको 14 डेज का पैसे क्वारंटाइन कराया जाता है. नहीं, अगर पॉजिटिव निकल आता है वो पॉजिटिव क्वारंटाइन जो पैसे क्वारंटाइन होती है वो 14 दिन के काम के बाद कराई जाती है. ये बात कर रहे हैं एक्सीडेंटल एक्सपोजर ऑफ अ पेशेंट इन वन केस, जिसमें कि ये जैसे ऑपरेट किया, आफ्टर 13 डेज 14 डेज कभी पॉजिटिव आ जाते हैं, पीछे केस पॉजिटिव हो गया, तो उस केस में इनको क्वारंटाइन करनी है कि नहीं करनी है? नहीं, देखिए, ऐसा है, आपके पास आया था पॉजिटिव नहीं था, लेकिन जैसा कि मैं बताया आपको सस्पेक्ट था, जैसे इमरजेंसी में ऑपरेट कर रहा है कोई. हाँ, इमरजेंसी में ऑपरेट कर रहे हैं, आपके पास कोई रिपोर्ट नहीं है उसकी? हाँ, रिपोर्ट नहीं है, और पीपीई इस्तेमाल कर ली उसने, पूरी पीपीई इस्तेमाल करी है. हाँ, देखिए, अगर जो है पॉजिटिव आ जाता है पेशेंट विद इन 14 डेज, आप क्या आप रहा और उसके बाद वो विद इन 14 डेज में पॉजिटिव आ जाता है तो क्वारंटाइन करना पड़ेगा और जांच करानी पड़ेगी अपनी. अगर आइडियली अगर 14 डेज के बाद वो पॉजिटिव आता है तब आपको क्वारंटाइन करने की जरूरत नहीं है. नहीं नहीं, ऐसा है, एक पेशेंट का जैसे अभी आजकल हो रहा है, सिजेरियन सेक्शन किया. हाँ. रिपोर्ट भेजी हुई थी, लेकिन सिजेरियन सेक्शन इमरजेंसी में करना पड़ा. अब उस इमरजेंसी में जो ऑपरेट की गई पेशेंट, उसका जो बाद में रिजल्ट आया पॉजिटिव, अब उस केस में क्या करना है? पीपीई पहन के कराए, ऑल सेफ्टी प्रिकॉशंस टेकन, रेड जोन थिएटर में इस्तेमाल किया गया और उसके बाद इसको किया गया. देखिए, एक तो यही है, मैंने जैसे बताया कि अपना आरटीपीसीआर टेस्ट कराना कंपलसरी है, जो है डिसइंफेक्शन करना कंपलसरी है पूरे उसका एरिया का, जो भी है लेबर रूम है, ओटी है, या आपका वार्ड है, 24 घंटे के लिए उसका डिसइंफेक्शन कराना जरूरी है. जो है और जो भी पेशेंट हैं, जो पेशेंट रहे हैं ड्यूरेशन में, उनका भी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग होगा. नहीं, पेशेंट का तो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, पेशेंट पॉजिटिव हो गया. अच्छा, चलो इस क्वेश्चन के ऊपर फिर आगे का डिस्कशन बाद में कर लेंगे, इसमें देखते हैं. इंक्यूबेशन पीरियड, सुनिए, इंक्यूबेशन पीरियड 1 to 14 डेज होता है ना,
तो अगर मान लीजिए आपके यहाँ रहा और उसके बाद वो हेलो सर, मैं ऑपरेटिंग सर्जन के लिए पूछ रहा हूँ सर। ऑपरेटिंग सर्जन भी क्वारंटाइन हो गई 14 डेज से सर, उसने पूरे प्रिकॉशन रखे हैं उसके बाद? नहीं, इसमें डॉक्टर प्रदीप शर्मा का तो कहना है कि होगी, मगर हमारा मानना यह है कि वो नहीं होती है। अब उसको कंफर्म करेंगे, मेरा ख्याल है डॉक्टर प्रदीप शर्मा तो गायब हो गए वहाँ। जी सर। अच्छा, अब तुम लोग क्वेश्चन आगे कि मैं लूं या इसको क्या करूं, अभी डॉक्टर्स उनके लिए छोड़ता हूं, एक मिनट को जुड़वाता हूं उन्हें। संजय सर, आप क्वेश्चन कर लो। मैं क्वेश्चन करूंगा तो फिर वो ऑफिशियल नहीं रहेगा ना। तुम्हारा कट गया, ज्वाइन करो। अच्छा, आ गया आ गया आ गया, ठीक है। हाँ चलो चलो, आ गए, आ गया तुम्हारा। हो गया तुम्हारा, आ गए पोस्ट। मेरा मानना यह है कि सर ऑफिशियली है, टीचिंग सबकी हो चुकी है, कुछ क्वेरी है वो आप पूरी कर सकते हैं सर। नहीं, मैं पूरी तो कर दूंगा, लेकिन एक्चुअल में वो परेशानी आएगी। ऑफिशियली ऑफिशियली है सर, ऑफिशियली है, क्वेश्चन ऑफिशियल तो है, टीचिंग थी, टीचिंग हो गई। ऐसा मत कराओ, क्या ज्वाइन कर पा रहे हो? नहीं हो गए, बस ठीक है, आ जाओ। हाँ डॉक्टर प्रदीप, हेलो। हाँ डॉक्टर प्रदीप शर्मा कहाँ है भाई? आ रहे हैं वो? हैं? आ रहे हैं, आप दिख तो रहे हैं, पता नहीं कहाँ है, आवाज नहीं आ रही। उनके एड पर रिकॉर्डिंग चल रही है। हेलो, अच्छा तो रुको, मैं सीएमओ नोडल को हटाने का कुछ सिस्टम नहीं हूँ, तो हट नहीं सकते हैं, तो तुम दोबारा ज्वाइन करने के लिए कोशिश करो ना। हाँ लिंक से करो, हाँ करो। हैं? आ गए? नहीं, ये तो होस्ट हम हुए हैं अभी तो। अच्छा, होस्ट अब बन गए। हाँ, अब मेरा चले गया, वो परमानेंट चले गए। नहीं अभी आई, अब ज्वाइन करने के लिए आ रहे हैं। उधर दबाओ, दीपक अग्रवाल आए हैं अभी तो। दीपक अग्रवाल आ गया, मुझे लगता था एक दो क्वेश्चन उठा लो बस, बेकार टाइम खराब हो रहा है। आप एक दो क्वेश्चन जो हाथ रेंज है उनको उठा लो। तो बिना कैमरे के ज्वाइन कर लो ना, बिना कैमरे के ज्वाइन कर लो। हाँ चलो, वो आ रहा है तब तक। अतुल बंसल, डॉक्टर अतुल बंसल को क्वेश्चन ले रहे हो, तुम कर रहे हो? चलो आप क्वेश्चन उठा रहा हूँ, आप आंसर दे दो। चलो डॉक्टर अतुल बंसल, मेरे को आप पहले सर अतुल अपना नाम बताओ फिर बोलो। अनम्यूट करो, अनम्यूट तुम करोगे? मैं कर रहा हूँ। अनम्यूट हो गया। अतुल अपने आप पर अनम्यूट करो। सर मैं अतुल बंसल हूँ, पीडियाट्रिशियन हूँ। सर ये बताइए, ओपीडीज में हमारे पास बच्चे जो आएंगे वो नॉर्मली फीवर के साथ ही आते हैं, और सिर्फ अगर फीवर का बच्चा आ रहा है तो उस कंडीशन में क्या हम उसको देख सकते हैं या हमें उसकी टेस्टिंग करानी चाहिए? मतलब क्या उसका क्या गाइडलाइन रहेंगी अगर उसको फीवर के साथ खांसी जुकाम नहीं है? इसमें प्लेन एंड सिंपल ये मान के चलो, पीडियाट्रिक्स ग्रुप के लिए या मेडिसिन ग्रुप के लिए, किसी भी उस ग्रुप के लिए, जिस ग्रुप की बात तुम करते हो, तुम लोग ज्यादा समझदार हो तय करने के लिए। अगर सारी के सिम्टम सारे के सारे हैं, देन टेस्टिंग इज मस्ट। अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि उसका ट्रीटमेंट तुम अस्थमा का कर रहे थे फॉर इयर्स टुगेदर और आज फिर भी उसको अस्थमा होना चाहिए, तो अननेसेसरली उसको उसमें मानते हुए कोविड में करने का कोई मतलब नहीं है।
परेशानी है कि इस वक्त थोड़ा इमरजेंसी पेशेंट के बारे में जरूर डिस्कशन हो रहे हैं कि इमरजेंसी पेशेंट को सबको कराना पड़ेगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो केस तुम लोग जो बात कर रहे हो उसमें 99% अब ये तय हो जाएगा कि दीज पेशेंट्स हु आर विजिटिंग इन ओपीडी नीड नॉट टू बी टेस्टेड टिल सच टाइम देयर इज सम डेफिनेटिव इंडिकेशन, और इंडिकेशन के लिए तुम्हारे पास डेफिनेट डायग्नोसिस है तो वो जैसे ही तुम्हारी पीडियाट्रिक गाइडलाइन निकल के आ जाती है उसको दे दो, उसको एक्सेप्ट करना इनकी जिम्मेदारी होगा, उसके लिए मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ, वो सब इनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या सर हम ऐसे बच्चों को लग रहा है कि हाई ग्रेड फीवर है अगर एडमिट कर सकते हैं तो अगर उसके बाद भी एडमिशन में भी क्या उसकी वो करने की जरूरत है कोविड टेस्ट? एक्चुअली अभी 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 परेशानी ये है कि एडमिट जितने करे गए तुमने एडमिट करे उसमें सब में कराने के लिए गाइडलाइन अभी बताई ना इनने, सब में करा दो जी, वो तो बस सर सर गरीब पेशेंट है वो करता ही नहीं है, वो वाली प्रॉब्लम आ रही है और उन प्रॉब्लम को बढ़ना है, वो कम नहीं होंगी बढ़ेंगी, तो उसमें तुम लोग अपने हिसाब से जैसे डिसाइड करते हो, जब तुम लोग ये डिसीजन ले लेते हो कि इसको ये करेंगे उस हिसाब से तय होने लग जाएगा, जैसे जैसे तुम लोग फाइनल करने लग जाओगे इसका डिसीजन कि ये जो है पेशेंट हम लोग इसको मानते हैं कि इसका काम हो गया, तो इसको सारी सिम्टम्स का मानना चाहिए और कोविड के लिए टेस्ट कराना चाहिए तो टेस्ट करा दो, अगर तुम्हें लगता है कि नहीं कराना चाहिए तो अल्टीमेटली यही डिसीजन होगा कि दोस पेशेंट जहां पे हाई रिस्क नहीं है उनको टेस्ट ना कराया जाए, और इसके लिए गाइडलाइन पीडियाट्रिक वालों को पीडियाट्रिक गाइडलाइन बनानी पड़ेगी, ऑर्थोपेडिक वालों को ऑर्थोपेडिक गाइडलाइन बनानी पड़ेगी। किसका? पीके शर्मा साहब को होस्ट बना देते हैं ना, होस्ट बना दो सर, आपकी आवाज आ रही है? पीके शर्मा साहब आपको आवाज आ रही है? मेरा ख्याल है उनके पास वो बहुत कमजोर आवाज आ रही है, आवाज आ रही है आपकी? हाँ सर बोलिए सर। नहीं, इनको फिर से होस्ट बना देते हैं ना, होस्ट बना दो। अच्छा होस्ट बना दूं मैं? होस्ट बन गया सर वो आप। ऐसा सर अगर सिर्फ यूनिट्स एंड इसमें की डिलीवरीज होती हैं या बच्चे भर्ती होते हैं उसमें अगर डिलीवरी करते हैं विद कोविड टेस्ट के साथ और नेगेटिव है तो उस कंडीशन में भी क्या रेड एरिया या ग्रीन जोन इस तरह से बनाने की जरूरत है? नहीं समझ पाए, फिर से बोलना। अगर सर स्क्रीन अगर हम लोग पेशेंट जो है स्क्रीन करके ही करते हैं जो जो हमारे बुक्ड पेशेंट हैं और उन बुक पेशेंट के साथ कोविड टेस्ट करने के लिए तैयार हैं और हम उसको करने के बाद अपने अपने हॉस्पिटल में या अपने नर्सिंग होम में केस करते हैं तो उस कंडीशन में भी क्या सर ग्रीन जोन और रेड जोन बनाने की जरूरत है? नहीं, अगर तुम्हारा नेगेटिव आया है इसकी बात कर रहे हो? हाँ सर। डॉक्टर प्रदीप शर्मा, हेलो। हाँ डॉक्टर प्रदीप शर्मा, मैं समझ लिया इनका क्वेश्चन। हाँ मैं बता रहा हूँ। इन्होंने ये कहा कि अगर हम पहले ही आरटीपीसीआर की जांच करा करके और करते हैं तो क्या हमें रेड जोन ग्रीन जोन बनाने की जरूरत है? देखिए, आपको एक रेड जोन इसलिए बनाना पड़ेगा क्योंकि हो सकता है वो पेशेंट जब आपने जांच कराई उस समय वो पॉजिटिव नहीं रहा हो और वो बाद में कुछ दिनों के बाद वो पॉजिटिव निकल आए, क्योंकि इंक्यूबेशन पीरियड इसका 1 to 14 days है और मैक्सिमम 27 days तक रिपोर्टेड है। अगर बाद में वाली वो पॉजिटिव निकल आया तो आपको इमीडिएटली उसको अलग शिफ्ट करना पड़ेगा पेशेंट को। नहीं, ये प्रदीप छोटा, आप भले ही छोटा बनाए, एक रेड जोन एक बना के रखें, जैसा कि मान लीजिए आप एक कमरे का, जैसा अभी डॉक्टर रामकुल शर्मा ने बताया था, एक कमरे का ही आप बना लें, उसमें आप एक बेड डाल लें, उसका सेपरेट बेड रखें बस। प्रदीप ये वैसे उस पेशेंट की बात कर रहे हैं जो दूसरे तीसरे दिन छुट्टी हो जाती है। आवाज नहीं आ रही है आप लोगों की, ये माइक बंद करें। हाँ बोले अतुल बंसल का तुमने वो कर दिया ना, किसका? किसके अनम्यूट कर दिया। अब सुधा बंसल मैडम है। अच्छा एक मिनट, ये क्वेश्चन खत्म हो जान दो। एक्चुअली डॉक्टर प्रदीप ये बात कर रहे थे उन पेशेंट्स की जो सिजेरियन सेक्शन के लिए आता है, इसको इन्होंने टेस्ट करा दिया, टेस्ट कराने के बाद एडमिट किया, ऑपरेट किया, तो तीसरे दिन तो पेशेंट घर जा रहा है। अब इसके बाद पॉजिटिव अगर वो 26 दिन में आता भी है, 25 दिन में, 14 दिन के बाद, तो उससे हॉस्पिटल को तो कोई मतलब ही नहीं है ना। नहीं, सीजरियंस नहीं, 25-26 दिन बाद अगर पॉजिटिव आता तो हॉस्पिटल को कोई मतलब,
हाँ तो ऐसे ही भाई एक बार टेस्ट कराने के बाद ये ऑपरेट करने की बात कर रहे हैं, तो जब टेस्ट करा के ऑपरेट कर रहे हैं तो कम से कम 5-7 दिन 10 दिन तो दोबारा रिपीट टेस्ट वैसे नहीं, बंद हो गई नहीं तो तुम्हारे स्पीकर में गड़बड़ होगी, स्पीकर देखो प्रदीप तुम्हारी आवाज तो आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही, कट रही है आवाज, आपका लाइन शॉर्ट हो सकती है, लाइन मतलब जो डाटा है वो कम हो सकता है, डाटा स्पीड कम हो सकती है। अच्छा ऐसा कर लेते हैं, हमारी तो सही है लाइन, पाराशर को बुलाओ, पाराशर को पाराशर जरा देखो, तुम्हारे पास साउंड नहीं आ रही है क्या रहे? मैडम सुधा बंसल मैडम आपके दो लाइन चल रही है, एक लाइन को बंद करके करें। सुधा मैडम, डॉक्टर सुधा बंसल क्वेश्चन करना चाह रही हैं। मुझे लगता है कि ये दो लाइन पर नहीं, इसका मतलब हाँ। डॉक्टर रविंद्र चाहर खोलूं? आप खोल दो, खोल दो सुधा बंसल। डॉक्टर रविंद्र चाहर या बोल रहा हूँ सर, सर बोलिए सर, हेलो, हाँ रविंद्र सर बोलिए, आवाज सुनाई दे रही है सर? आ रही है, बोलिए आप। मैं ये कह रहा था, मैं केवल कंसल्टेशन चैम्बर चलाता हूँ, मान लो कोई पेशेंट फ्लू सिम्टम्स के साथ आता है, फीवर कफ सोर थ्रोट, तो क्या हम उसको डायरेक्ट रेफर कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या एसएनएमसी के लिए, या टेस्ट कराना पड़ेगा? नहीं, फ्लू क्लिनिक जो चल रही है उसके लिए तो वहाँ पे मेडिकल कॉलेज में भी चल रही है और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में चल रही है, तो उसके लिए तो आप भेज सकते हैं। हाँ, कहने का मतलब हमें तो टेस्ट आप अगर नहीं डील करना चाहते हैं तो, लेकिन ये जरूरी है, ये जरूरी है कि आप उसके पर्चे पर एडवाइस कर दें और एक आप इन्फॉर्मेशन भेज दें। आपने वो तो हम पूरा लिखेंगे, उसका ट्रैवल हिस्ट्री और वो कॉन्टैक्ट हिस्ट्री वगैरह सब लिखेंगे। हाँ, उसका मोबाइल नंबर, उसका एड्रेस, सब कुछ नोट कर वो सब भेज दें और आप उसको रेफर कर सकते हैं। ठीक है सर। दूसरा क्वेश्चन मेरा यह है सर कि मेरा जो है चेंबर, अगर आप डील करना चाहते हैं तो डील करें, नहीं तो आप रेफर कर दें। अच्छा, डील करेंगे तो उसमें टेस्ट कराना पड़ेगा? हेलो, हाँ बिल्कुल, कराना पड़ेगा। ठीक है, बिल्कुल कराना पड़ेगा टेस्ट, हर उसमें कराना पड़ेगा। ठीक है सर। दूसरा, मेरा चेंबर जो है हॉटस्पॉट एरिया में है, तो क्या अभी हम शुरू नहीं कर सकते? नहीं, अभी नहीं, हॉटस्पॉट एरिया में कोई गतिविधि नहीं हो सकती किसी तरह की। ओके, थैंक यू। हॉटस्पॉट एरिया में कोई भी व्यक्ति ना बाहर जा सकता है, ना ही बाहर वाला व्यक्ति अंदर आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर महेश चंद्रा का। महेश चंद्रा जी, हाँ बोलिए डॉक्टर महेश चंद्रा सर। हेलो, यस सर, बोलिए सर। जी बोलिए, मैं डॉक्टर महेश चंद्रा बोल रहा हूँ। मेरा एक 6 बेड का गायनिक मैटरनिटी के लिए हॉस्पिटल है जो ग्रीन जोन में है, और ये जो है हम लोग नॉन कोविड पेशेंट से ही डील करते हैं, कोई कोविड पेशेंट से डील नहीं करेंगे। तो मेरा ये 2 क्वेश्चन थे कि जस्ट अगर अभी आप ओपीडी करते हैं, अभी कुछ टाइम के लिए इंडोर प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं और सब पीपीई किट वगैरह पहन करके आप देखते हैं, तो भी क्या आपको रेड जोन ग्रीन जोन वगैरह बनाना पड़ेगा? ओपीडी का सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा सर, आपकी एज कितनी है? मेरी एज 68 है और मेरी वाइफ की एज 65 है, जो कि गायनेकोलॉजिस्ट है। हाँ, है? मेरी 68 और 65। हाँ डॉक्टर प्रदीप, 68 और 65। हाँ जी, हाँ जी, मेरी वाइफ की 65 है और मेरी 68 है। मेरी आवाज चली प्रदीप सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है? हाँ, मैं देख रहा हूँ, तुम तब तक करो। हेलो, शिवदत्त, क्या हुआ, आवाज का क्या हुआ? हेलो
सर अभी रुकिए सर आवाज तो चलो फिर तुम छोड़ दें दो अब उसको हम यहाँ पे सवाल हम कर लेंगे उसके बाद देखते हैं ठीक है। मैसेज कर दिया तुमने डॉक्टर पीके शर्मा फिर आ गए होस्ट ना अगर आ गए तो सवाल उनके जवाब उन्हीं को देने दो। हेलो एक बात कहूंगा आपकी जगह है गाली का है। हेलो हाँ सर बोलिए सर बोलिए। हाँ आपके लिए एडवाइजेबल नहीं है कि आप अभी जब तक कोविड 19 का चल रहा है तक अभी आप जो है जो कोई इस तरह का कोई काम करें एडवाइजेबल है पर्सन से उनको और जो बच्चे हैं छोटे उनको कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स से पूरी तरह बच के रहना है कोविड से बच के रहना है। नहीं डॉक्टर साहब का कहना ये है कि मैं केवल ओपीडी कर रहा हूँ एडमिशन नहीं कर रहा हूँ। नहीं ओपीडी में भी हाई रिस्क तो है ही है रिस्क तो है ही है। हाँ तो अगर उस रिस्क को बचाते तो सिक्स बेड भी डाले हुए। नहीं बेड में एडमिशन नहीं कर रहे हैं मना कर रहे हैं ना कि एडमिशन नहीं करूंगा फिर भी देखिए मैं बता दूं हाई रिस्क पर हैं आपको कोई डायबिटीज हाइपरटेंशन वगैरह की कोई बीमारी कोई कार्डियक डिजीज तो नहीं है। वाइफ को डायबिटीज है वाइफ को नहीं आपको क्या प्रॉब्लम आप मिसेज की बात कर रहे हैं कि अपनी बात कर रहे हैं। दोनों है ना डॉक्टर हैं दोनों ओपीडी करते हैं केवल ये कह रहे हैं ओपीडी करना चाहते हैं पेशेंट एडमिशन नहीं करना चाहते। नहीं देखिए ये आप लेकिन मैं आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं हेलो लेकिन यू विल बी एट रिस्क ग्रीन जोन में है ग्रीन जोन में देखिए आप जो है ये ज्यादा होने के कारण और डायबिटिक होने के कारण हाई रिस्क में है आप ना तो हमारी तरफ से तो एडवाइजेबल ये है कि आप अभी न करें तो ज्यादा बेटर है लेकिन अगर आप करना ही चाहते हैं तो आप प्रॉपर्ली पूरा डिस्टेंसिंग मेंटेन करके मास्क और पीपी किट अगर कोई लग रहा है कि ऐसा है तो पीपी किट पहन के जो है पेशेंट को कोई सिम्टम नहीं है कुछ भी फीवर कफ कुछ भी सिम्टम नहीं है उस पेशेंट को चेकअप कर सकते हैं। देखिए एसिम्प्टोमेटिक भी है तमाम पेशेंट इसीलिए एडवाइस नहीं दी जा रही है कि जो ओल्ड लोग हैं और जो बच्चे छोटे वो घर से बाहर निकले उनको कतई घर से बाहर निकलने के लिए मना किया जा रहा है। अच्छा कई लोग सिम्प्टोमेटिक घूम रहे हैं थैंक यू ना इसलिए हम आपको एडवाइस नहीं देंगे बाकी का आपकी इच्छा अगर आप करना चाहते हैं तो यू विल बी एट रिस्क। डॉक्टर बीना जैन अगली वो हैं डॉक्टर बीना जैन सर मैडम बोलिए प्लीज। यस मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि हम लोग अल्ट्रासाउंड करते हैं तो पीपी किट तो पहनते हैं पर कम से कम 10 मिनट एक मरीज के संग रहना ही पड़ता है तो और क्या प्रिकॉशन है मैडम पीपी किट। देखिए अगर अल्ट्रासाउंड आपका पहले से ही वो है फिक्स है तो आप पेशेंट को कह दीजिए अल्ट्रासाउंड अगर इमरजेंसी नहीं है कोई तो आप उसको कह दीजिए आरटीपीसीआर करा के आ जाए नहीं वो तो वो तो हम स्क्रीनिंग करके लेते हैं पेशेंट की अगर बुखार वगैरह है तो नहीं लेते। नहीं स्क्रीनिंग में मैडम आप सिर्फ ऐसा है जो आपके वैसे पेशेंट हैं बहुत से कुछ मैंने जैसे आपने भी बोला था कि काफी लोग एसिम्प्टोमेटिक हैं जिनको कोई सिम्टम ही नहीं है विदाउट एनी सिम्टम दे आर आल्सो डॉक्टर प्रदीप एक सेकंड एक फॉर्म डाला गया है एक फॉर्म डाल दिया गया है इसका डॉक्टर प्रदीप शर्मा ने सबके लिए डाला 4:16 पे आवाज कट रही है। हाँ प्रदीप एक सेकंड तो इसको फॉर्म को सबको फिल करना है जिससे कि सर्टिफिकेट इशू किया जा सके। अच्छा ये मैं एक बार दोबारा डाल देता हूँ लेकिन ये डॉक्टर प्रीति शर्मा ने डाला था पहले वो बस आप लोग देख लीजिएगा इसको भर दीजिएगा। अच्छा वो तो भर दूंगे डॉक्टर प्रदीप शर्मा फिर गायब हो गए हैं उनके पास चक्कर ये है मेरा ख्याल है उनके पास थोड़ा सा वो कमजोर हो गया नेट। आप मैम जो पूछ रही है सवाल आप डॉक्टर प्रदीप आ गए क्या? हाँ मैं बोल रहा हूँ बताएं। आप डॉक्टर मैडम ने एक क्वेश्चन पूछा था कि अगर वो 10 मिनट तक उसमें है लगातार अल्ट्रासाउंड नहीं बात ऐसी है कि 10 मिनट पर है अल्ट्रासाउंड में जो है लेकिन अगर मान लीजिए 2-3 पेशेंट आ गए उनके पास एक साथ
नहीं वो तो फोन करके बुलाते हैं, ये लोग सबने ये तय कर रखा है कि फोन करके कम से कम 20-20 मिनट का अंतर पे बुलाए जाते हैं, आप पेशेंट लगातार नहीं बुलाते हैं। तो देख लीजिए स्क्रीनिंग तो कम से कम कर ही लें, अगर उनकी आरटीपीसीआर नहीं करा पा रहे हैं तो एटलीस्ट स्क्रीनिंग अच्छी तरह से कर लें और कम से कम टाइम। आरटीपीसीआर के लिए सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि डॉक्टर हर्षवर्धन कहते हैं आरटीपीसीआर की जरूरत नहीं है, और हम लोग जितना पढ़ाते हैं मास्टर ट्रेनर हर जगह ये पढ़ाया जा रहा है, उसमें कह रहे हैं कि आरटीपीसीआर हर पेशेंट का होना चाहिए, तो ये कैसे कंफर्म हो कि आरटीपीसीआर हो या ना हो, इसके बारे में एक स्पेसिफिक गाइडलाइन जब तक नहीं आ जाती तब तक ये कंफ्यूजन बना रहेगा। एक दिन ये निकल जाता है कि आरटीपीसीआर नहीं होनी चाहिए। देखिए मैं ऐसा मैंने पहले ही बताया था कि 15 मिनट से अगर कम पेशेंट कोई आपके पास आ रहा है तो उतना ज्यादा रिस्क नहीं है, लेकिन अगर आप 15 मिनट से ज्यादा किसी को टाइम दे रहे हैं तो देन यू आर एट रिस्क। तो मतलब ये मानते हुए अगर आप लो रिस्क पे हैं, पेशेंट को आप पूरी तरह से पेशेंट भी मास्क लगाए हुए हो, आप भी मास्क लगाए हो और ग्लव्स पहन के काम करें और इमीडिएटली आप सैनिटाइजेशन कर लें, ठीक है? ठीक है। डॉक्टर सुनील बंसल, मैं म्यूट कर रहा हूं। डॉक्टर सुनील बंसल, सुनील बंसल सर बोलिए सर। गुड इवनिंग भाई, सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर फिजिशियन किसी हॉस्पिटल में या दूसरे नर्सिंग होम में पेशेंट विजिट करने जाता है तो क्या सिर्फ मास्क ग्लव्स सफिशिएंट है या पीपी किट पहन के जाने चाहिए इंक्लूडिंग आईसीयू विजिट? देखिए ये तो रिस्क पर, ये तो उस पर निर्भर करता है कि पेशेंट अगर सस्पेक्टेड है तो आपको पीपी किट पहन करके जाना होगा, या आरटीपीसीआर में पॉजिटिव आ गया तो आपको पीपी किट पहनना कंपलसरी है, और अगर पेशेंट में किसी प्रकार का कोई आपको लग रहा है कोई रिस्क नहीं है, कोई लक्षण नहीं है किसी भी प्रकार का, तो आप अपने मास्क और ग्लव्स पहन करके भी अपना काम कर सकते हैं। अगर इसमें बिल्कुल लेकिन क्लियर, अगर कोई प्रोसीजर कर रहे हैं तो पीपी किट पहन कर ही करें, कोशिश करें कि विजिट टाइम 10 मिनट्स के अंदर ही निपटा दें। नहीं नहीं डॉक्टर सुनील, इसमें केवल प्लेन एंड सिंपल है, इफ पेशेंट इज इन रेड जोन और ग्रीन जोन आइसोलेशन वार्ड में है तो द कंसल्टेंट शुड आल्सो यूज पीपीई। पीपी मींस नॉट द ग्लव्स एंड मास्क, इट शुड बी कंप्लीट। देखिए अगर ग्रीन जोन का पेशेंट है तो आपको जरूरत नहीं है इतनी, लेकिन फिर भी चूंकि हमको सबको मास्क तो पहनना ही है, एटलीस्ट मास्क और आप ग्लव्स पहन लें, मास्क नहीं, नहीं पहनना है। अब इसमें प्रदीप दो चीजें हो गई हैं, ग्रीन जोन को भी दो तरीके से समझ लिया गया है। आइसोलेशन वार्ड में जो ट्राइज वाला फंक्शन है, ट्राइज में एक ग्रीन जोन बनाया गया, एक रेड जोन बनाया गया, और एक नॉर्मल पेशेंट का वार्ड अलग हो गया। जो आइसोलेशन वार्ड में है जो सारी वाले सिम्टम्स थे वो रेड जोन में गए, और जो नॉन सारी सिम्टम्स के साथ थे उनको ग्रीन जोन में रखा गया, लेकिन ये दोनों के दोनों पेशेंट आइसोलेशन में हैं एंड दे आर कंसीडर्ड एज कोविड सस्पेक्ट पेशेंट। और कोविड सस्पेक्ट पेशेंट्स के लिए जब भी विजिट होगी तो उसमें अनलेस अंटिल उनका प्रूव होके नेगेटिव नहीं आ गया है उसमें आपको पूरे फुल प्रिकॉशंस लेने हैं। अगर अगर आप उसमें आरटीपीसीआर से नेगेटिव नहीं आ जाते हैं तब तक आप उसी तरह डील करेंगे। हाँ अब आप उसमें अगर आपने स्टेथोस्कोप लगा दिया है और आपने चेक किया और पीपी नहीं था आपका तो यू आर एट रिस्क एंड 14 डेज का क्वारंटाइन होगा उसमें सैंक्शन। अगर आप जो है उससे डिस्टेंस पे मेंटेन करके रह रहे हैं तो उसमें केवल अब जैसे वो आने वाले हैं आ गए हैं स्टेथोस्कोप भी वो कह रहे हैं कि उसके वायरलेस स्टेथोस्कोप ला रहे हैं, अगर इस तरीके की कोई चीज आ जाती है तो आप डिस्टेंस में बात कर सकते हैं, नहीं तो आपको किसी ना किसी फॉर्म में डिस्टेंस मेंटेन करके ही काम चलाना पड़ेगा। आप उसको अगर आप आइसोलेशन जोन में कोविड सस्पेक्ट पेशेंट कर लीजिए और कोविड नेगेटिव पेशेंट कर लीजिए, कोविड सस्पेक्ट में आपका कॉन्टेक्ट विल मेक यू 14 डेज क्वारंटाइन, इस तरीके से मान के चलेंगे। साथ में बीएससी पेशेंट सीन विद देखिए हर आप एक पेशेंट को देखने के बाद आवाज आ रही है? आ गई प्रदीप बोलो। एक अगर आपने किसी एक पेशेंट को देखा, आपने स्टेथोस्कोप यूज किया, इमीडिएटली सबसे पहले अपना स्टेथोस्कोप और हैंड
जो है वो 70% अल्कोहल से उसको साफ कर लें अच्छी तरह, तभी किसी दूसरे पेशेंट पर इस्तेमाल करें। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लो। हाँ डॉक्टर अरुण जैन सर, ये चैट में भी क्वेश्चन पड़े हुए हैं। हाँ, आवाज साफ नहीं आ रही, कट रही है आवाज। अरुण जैन सर बोलिए सर, आवाज कट रही है, आवाज नहीं आ रही। हेलो, हेलो अरुण जैन सर। हाँ आवाज आ रही है सर। हाँ बोलिए सर, बोलिए सर। मैं पीडियाट्रिशियन हूँ, मेरा हॉस्पिटल है, अगर कोई बच्चा पॉजिटिव आता है, कोविड पॉजिटिव आता है, तो मुझे कितने दिन का क्वारंटीन करना पड़ेगा अपने आप को, या नहीं करना पड़ेगा? देखिए अगर कोई भी या कोई भी केस पॉजिटिव आ जाता है तो स्टाफ जो जो 14 दिन के अंदर उसके पॉजिटिव आने के पहले 14 दिन के अंदर जितने लोग भी उसके कांटेक्ट में आए उन सभी को जो है अपना PCR की जांच करानी होगी। जो हाई रिस्क पर होंगे, जो उससे मिले जुले होंगे, उसका ट्रीटमेंट किया होगा और उनको क्वारंटाइन भी करना होगा, डॉक्टर को भी ना, 14 दिन का नेगेटिव आने पर भी 14 दिन का क्वारंटाइन करना होगा। अगर डॉक्टर नेगेटिव है तो भी क्वारंटाइन करने जाना पड़ेगा उसे 14 दिन के लिए? हाँ, आइडियली 14 दिन के लिए क्वारंटाइन इसलिए करना होता है कि इमीडिएटली नहीं आता है, 14 दिन बाद वो दोबारा RT-PCR कराएंगे, नेगेटिव आ जाते हैं तो अपने उसमें आ जाएंगे। ओके आलोक, जरा थोड़ा तेज क्वेश्चन लेना शुरू करो। डॉक्टर प्रणय चकोटिया, डॉक्टर प्रणय चकोटिया बोलिए। हेलो, आप प्रणय बोलिए। हाँ जी सर, आवाज आ रही है? आ रही है, बोलिए। हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ मैं, अगर हेयर ट्रांसप्लांट, हेलो बोलो बोलो बोलो। हाँ मैं हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी करने के लिए क्या प्रिकॉशन लूँ और कर सकता हूँ अभी या नहीं? सर्जरी करने के लिए हेयर ट्रांसप्लांट लगभग 7 से 8 घंटे। हाँ जी, हेयर ट्रांसप्लांट, हेयर ट्रांसप्लांट। हाँ जी, नहीं नहीं अभी जो है केवल जो अवॉइड करने के लिए कहा गया है, ऐसी ऐसी जो है मेडिकल इमरजेंसी डील करने के लिए कहा गया है जो आवश्यक है। कॉस्मेटिक सर्जरीज को अभी करने का कोई प्लान मत बनाएं, अभी कोई प्लानिंग ना करिए, जो जिनको अवॉइड अभी किया जा सकता है उनको अभी अवॉइड करें। डॉक्टर मुकेश भारद्वाज, डॉक्टर मुकेश भारद्वाज बोलिए। हेलो, लोअर भी हैंड करते जाया करो। हेलो नमस्कार बॉस। बॉस मैं पीडियाट्रिशियन हूँ, मेरा NICU है। कोई नियोनेट बॉस हमारे पास आता है, उसकी डिलीवरी की हिस्ट्री हमें पूरी नोन नहीं है, अटेंडेंट ने केवल इतना बताया, जैसे होम डिलीवरी वाले पेशेंट्स बहुत आ रहे हैं सर, होम डिलीवरी हुआ है बस, उसका मदर का कोई कोविड टेस्ट नहीं है, किसी तरह का स्क्रीनिंग का पूरा डिटेल नहीं है, तो उस बच्चे को हम NICU में रखते हैं, तो बच्चे का RT-PCR भेजना है बस। हेलो हेलो, बोलो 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 बोलो। नहीं हो गया ना, क्वेश्चन क्लियर है, ऐसा ये कह रहे हैं आप प्रदीप, एक मिनट फिर से सुनो, फिर से सुनो, ये बस ये कह रहे हैं न्यूनेटल अगर एडमिशन के लिए आया जिसकी मदर की डिलीवरी हिस्ट्री कंफर्म नहीं है, मदर पॉजिटिव नेगेटिव का कंफर्मेशन नहीं है, तो क्या बच्चे का न्यूनेट का RT-PCR कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए? हाँ पहले तो मदर का ही कराना चाहिए, ऐसा है पहले तो स्क्रीनिंग कर ले सबसे पहले। अब स्क्रीनिंग में क्या चीज़ आपने वो कह दिया है? स्क्रीनिंग देखिए, स्क्रीनिंग बच्चे का भी किया जाएगा और मदर का भी किया जाएगा। नहीं स्क्रीनिंग में क्या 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 स्क्रीन करना है उसको, क्या क्या स्क्रीनिंग के लिए कह रहे हो बच्चे? स्क्रीनिंग जैसे फीवर है जो मैंने बताए थे सारे पॉइंट्स, सारी के लिए सारी वाले, हाँ सारी वाले स्क्रीनिंग कर लेना है, अगर उनमें से कोई भी पॉजिटिव है एक भी तो उसको हर हालत में ही जो है सस्पेक्ट मानना है पूरी तरह से, अगर कोई नहीं भी है तो भी कोशिश करें कि जांच करवा दें। चलो बताइए, डॉक्टर जगतपाल सिंह, मैं भेज दे रहा हूँ अभी, और ये बताइए इस हिसाब से तो हॉस्पिटल चलेगा नहीं? दोबारा करूंगा फोन तुम्हें। डॉक्टर जगतपाल सिंह, आवाज नहीं आ रही ढंग से, कट रही है। डॉक्टर जगतपाल सिंह बोलिए। हाँ सर नमस्कार सर, दोबारा से आ गए जगतपाल सर, आवाज आ रही है सर? बाकी क्वेश्चन भी आ देते हैं। हेलो सर, एक मेरा क्वेश्चन आंसर दीजिए सर। हाँ बताओ बताओ सर।
सर जो क्वेश्चन था कि जैसे हम रेड जोन में मान लीजिए कोई पेशेंट आता है उसका आंसर नहीं बताता सर कि अगर हम सारी पीपी किट पहन के काम करते हैं और हेलो आप बोलो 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 आवाज आ रही है बोलो जगतपाल बोलो जगतपाल बोल दो मैं बता दूंगा तुम्हें जी सर बोलो हेलो हाँ बोलो यार हाँ सर डॉक्टर जगत आवाज आ रही है सर डॉक्टर जगतपाल तुम्हारी आवाज आ रही है तो बोल दो सर मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जैसे उद्भव ने भी ये पूछा था कि ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना है कि अगर मान लीजिए एक्सीडेंटली पेशेंट पॉजिटिव आ जाता है जबकि हमने पूरे पीपीई किट के साथ काम किया जगत, है जगत पूरे ये क्वेश्चन तुम्हें अभी क्लैरिटी जवाब नहीं मिलेगा मैं इसके लिए लड़ रहा हूँ तुम्हें बता दूंगा आज से दो दिन का और टाइम दे दो ठीक है चलो नेक्स्ट आवाज नहीं आ पा रही है डॉक्टर एनपी सिंह डॉक्टर एनपी सिंह सर एनपी सिंह नरेंद्र पाल सिंह आवाज नहीं आ पा रही है ढंग से डॉक्टर हेलो हेलो हाँ डॉक्टर सर बोलिए हाँ ये जानना चाह रहा हूँ ईएनटी डॉक्टर्स के लिए क्या गाइडलाइन फॉलो करनी है देखिए गाइडलाइन सभी के लिए सेम है किसी के लिए डिफरेंट नहीं सभी के लिए नहीं ईएनटी डॉक्टर से 2 मीटर का डिस्टेंस कैसे रख सकता है पेशेंट पीपीई किट पहनकर काम करिए पीपीई किट पहनकर काम करिए अच्छा ठीक है थैंक यू नेक्स्ट डॉक्टर राकेश अग्रवाल सर डॉक्टर राकेश अग्रवाल सर हाँ बोले डॉक्टर राकेश अग्रवाल सर बोलिए डॉक्टर नीति सिन्हा हेलो डॉक्टर बोलिए हाँ ये बताइए अगर पेशेंट के साथ उसका अटेंडेंट है उसकी जो वहाँ पे रुकेगा हम लोग सीजर करते हैं या डिलीवरी करते हैं तो उसका भी कुछ टेस्ट कराना जरूरी है क्या हो सकता है पेशेंट नेगेटिव नहीं देखिए अटेंडेंट को वार्ड में रखना नहीं है ज्यादा किसी को भी और एलियन के पेशेंट होगा अगर बेबी है नहीं अटेंडेंट से तो आप लोग ज्यादा टच में रहेंगे नहीं आप लोग तो पेशेंट के टच में रहेंगे पेशेंट का कराना जरूरी है अटेंडेंट का नहीं जरूरी है थोड़ा सा डर को भी कम करना जरूरी है डर बहुत बढ़ गया है डर को थोड़ा कम करना और अटेंडेंस भीड़ न लगाएं बिल्कुल एक पेशेंट के साथ एक अटेंडेंट है डॉक्टर संजय सर क्या रामवेद हॉस्पिटल कर रहा है कौन से किसको रामवेद हॉस्पिटल हाँ नमस्कार सर हाँ बताइए सर कुछ ऐसा होता है कि रात में डे केयर टाइप की इमरजेंसीज आती हैं जैसे एब्डोमिनल कोलिक रीनल कोलिक इनकम्प्लीट अबॉर्शन या मल्टी पैरा की फुली डायलिसिस आवाज नहीं आ रही हाँ बोलिए क्या उनका फोन कट गया उनका सिग्नल चलेगा सकता मुझे हरेन मोनिया हरेन मोनिया सर डॉक्टर मोनिया सर हाँ मेरा सर एक छोटा सा क्वेश्चन एनआईसीयू चलाने का भी कोई प्रोटोकॉल है या जो आपने जनरल गाइडलाइंस बताई है उसी पे काम करना है जो गाइडलाइंस है उन्हीं को फॉलो करना है ना क्यों एनआईसीयू में ना देखिए है ना तो कोई उसके साथ अटेंडेंट रहता है अंदर है ना एनआईसीयू में कोई अटेंडेंट आता ही नहीं है अलाउड नहीं होता आता ही नहीं है हाँ कोई अलाउ ही नहीं है तो है ना तो जो गाइडलाइंस है जो आपने जनरल बताई है क्या उसी को हम फॉलो करें या हाँ जो गाइडलाइंस बताई है उसी को फॉलो करें नहीं ये रामवेद हॉस्पिटल हो जाने दो उनका मैम का क्वेश्चन सर आवाज आ रही है आ रही है सर कुछ इमरजेंसीज ऐसी होती हैं जिन्हें कि हम डे केयर इमरजेंसीज बोलते हैं जैसे रीनल कोलिक एब्डोमिनल कोलिक इनकम्प्लीट अबॉर्शन या मल्टी पैरा फुल डायलिटेशन में जो कि हमारी 3-4 घंटे में डील हो जाती है और जिनके लिए हम ओपीडी फाइल्स बनाते हैं पेशेंट सपोज करिए 4-6 घंटे में सब कुछ मैनेज हो गया फिर वो कहता है साहब अब तो मैं घर जाऊंगा मैं नहीं रह सकता हॉस्पिटल में फिर हम उसके लिए कहते हैं भाई तुझे टेस्ट कराना पड़ेगा वो ना प्राइवेट में राजी है ना सरकारी में राजी है कि साहब मैं तो ठीक हो गया जाऊंगा सर अब हम उसकी फाइल को कैसे मेंटेन करें कैसे उस पर एक्शन करें क्या करना है उसके आप, लिए आपसे रिक्वेस्ट है आप फिर से अपना क्वेश्चन बोलिए आपकी आवाज साफ नहीं आ रही थी अब पुनः बोले फिर से सर आवाज हाँ आ रही है सर जैसे कुछ इमरजेंसीज ऐसी होती हैं जैसे एब्डोमिनल कोलिक है रीनल कोलिक है इनकम्प्लीट अबॉर्शन है
या मल्टी पैरा आई जो की आते ही डिलीवर कर गई, चार छह घंटे में वो पेशेंट मैनेज हो जाता है। फिर वो सुबह कहता है साहब मैं तो अब ठीक हूँ, अब मैं जाऊंगा ना। वो प्राइवेट में कोविड टेस्टिंग के लिए तैयार है ना सरकारी में। अब उसकी फाइल में हम कैसे तो उसकी फाइल मेंटेन करके, ये तो आप पेशेंट आता है उसी टाइम आप कह दीजिए उससे। एक तो सबसे पहले आप हिस्ट्री लेंगे, हम अगर ब्लीड कर रही है और हम मना कर देंगे, वो कहेगा साहब मैं तो नहीं करवा रहा। एक सेकंड डॉक्टर प्रदीप, एक मिनट, क्वेश्चन समझ में आ गया, मैं बोल रहा हूँ। मैम आप उन पेशेंट्स के बारे में बात कर रही हैं जिनको कि हम इमरजेंसीज बोल रहे हैं। जब भी इमरजेंसी होगी द पेशेंट नीड्स टू बी इन दी, आपको जो है, हाँ प्रदीप तुम बोलो या तो मैं पूरा कर दूं। डॉक्टर प्रदीप ट्रीट करना होगा है क्या? हाँ तुम बोलो, फिर समझ में नहीं आई तो भाई आवाज बोलो। हाँ समझ में आया नहीं आया? नहीं नहीं कट गई थी आवाज, बोल दो दोबारा से। मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसे पेशेंट जो इमरजेंसी है, इमरजेंसी में आ रहे हैं, उनको रेड जोन में रखा जाएगा और उनको ये मानते हुए कि कोविड पॉजिटिव है ये, उसी तरह से प्रोटोकॉल फॉलो करते हुए इलाज किया जाएगा। ठीक है, तो ये उनको कोविड सस्पेक्ट मानते हुए आप उसको ट्रीट करेंगे विद फुल प्रिकॉशंस। अब इसके बाद पेशेंट अगर टेस्ट नहीं कराता है और घर चला जाता है तो आपकी गलती नहीं है, आप बस नोट करके उसको रख दीजिए। सर बस फाइल में नोट कर दें कि वी एडवाइस। देखिए सुनिए, अगर पेशेंट के हिस्ट्री आप लेंगी, अगर पेशेंट सिम्टोमेटिक है तो फिर आप इमीडिएटली इन्फॉर्म करेंगी। सर पूरा हमने स्क्रीनिंग कर लिया, स्क्रीनिंग नेगेटिव है, रेड जोन ट्रायल जोन और पीपी किट सब कुछ फॉलो कर लिया, उसके बाद सब कुछ नेगेटिव है, हर चीज उसकी ग्रीन जोन में जा रही है, तो फिर हाँ। क्या करना है? नहीं अगर वो आप आवाज कट गई फिर प्रदीप करने में बिल्कुल उसमें कोई नहीं, ये कह रही है कि अगर उसको सारी के सिम्टम्स नहीं है, फुल प्रिकॉशन के साथ पीपीई किट के साथ आपको ट्रीटमेंट करना है। आप ये है कि अगर वो कोविड टेस्ट नहीं करा रहा है तो चले जाने दें, लेकिन अगर पेशेंट जो है सिम्टोमेटिक है तो उसको नहीं नहीं ठीक है, कराना जरूरी है। मतलब डॉक्टर साहब का कहना भी है, प्रदीप का कहना ये है कि आपके पास इन्फॉर्मेशन है सारी सिम्टम्स की, अगर उसका सारी सिम्टम्स है तो आपको रिपोर्ट करना है, सारी का हम लोगों ने एक ग्रुप बनाया हुआ है उसमें। अगर वो पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है, सारी सिम्टम्स के लिए सारे प्रिकॉशंस लेते हुए आप ट्रीटमेंट कर दीजिए और उसके बाद पेशेंट घर जाना चाहता है तो लेट हिम और हर गो। ठीक है सर, बस यही जानना चाह रहे थे कि कोई उसके लिए आपको ठीक है। नहीं आपको कोई परेशानी नहीं करेगा, चिंता मत करिए सर, आप है तो कैसे कर लेगा सर। एक डॉक्टर सचिन का भी अरुण कपूर का सर, अरुण कपूर सर बोलिए। एक और क्वेश्चन था, अरे अब किसका क्वेश्चन? डॉक्टर अरुण कपूर का। हाँ जी मैं पूछ रहा हूँ। हाँ बताइए। डॉक्टर अरुण कपूर, मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ, मेरे पास दो सवाल हैं। एक, आपने कहा था कि टाइम बाउंड आपको पेशेंट को देखने की कोशिश करना है, तो हमारा कोई प्रोसीजर अगर 15 मिनट का भी अगर है, माइनर प्रोसीजर, हमने रिडक्शन वगैरह करा जी, तो हमने उसको निपटा लिया। मेरा ये पूछना है कि सपोज जैसे हम या कोई अल्ट्रासोनोलॉजिस्ट या ये 10 मिनट्स का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को हम कितनी देर के बाद में दूसरी बार उसको रिपीट कर लें, या हमारा कोई स्टाफ अगर उस पेशेंट के पास जा रहा है और 15 मिनट के अंदर एक बार निपट गए तो हम उसको कितनी देर के बाद में दूसरा काम फिर कर सकें जो कि उसको दूसरा 15 मिनट का टाइम स्टार्ट हो, ऐसा कोई टाइम डिफरेंस है? नहीं देखिए, अगर कोई भी पेशेंट आप जांच कराते हैं और पॉजिटिव आ जाता है तब तो कोई टाइम लिमिट नहीं। माइनर प्रोसीजर, ओबीडी प्रोसीजर, उसके कोई भी सिम्टम्स उसके पॉजिटिव नहीं आए, आपने कहा कि 15 मिनट के बाद आप प्रोसीजर करें तो फुल प्रिकॉशन में करें, फुल प्रिकॉशन में करें। और अगर हमें कुछ ऐसा दिख रहा है कि हम उसको 15 मिनट के पहले हम उसको बंद भी कर दें, मान के चलो कोई हमारा या कोई हमारे साथी सर्जन का या किसी का भी हो, तो हम उसको दूसरा अपटेक उसको हम कितनी देर बाद ले सकते हैं? हमारे पास वो 15 मिनट का जो आउटेज है, हम जो उसके साथ दे रहे हैं अपना, उसका असर कितनी देर तक रहेगा और हम उसको कितनी देर के बाद दूसरी बार कुछ कर सकते हैं अगर हम चाहें फिर से कुछ करना? तो नहीं तो आप कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने उसको माना कि वो पॉजिटिव है लेकिन उसकी कोई रिपोर्ट नहीं है भाई, ऑब्वियसली जो पेशेंट पहला आएगा हम उसको पॉजिटिव ही मान के चलेंगे। हमने उसको पॉजिटिव माना और हमने उसको करा तो हमने 15 मिनट से समय एक पहले निपटा दिया, नहीं निपटा पाए, हम उसको कितनी देर बाद दूसरी विजिट कर सकते हैं? नहीं ऐसा है प्रदीप, एक बार क्वेश्चन जरा क्लियर कर लेते। देखो ऐसा है, आप या तो कुछ रिडक्शन कर रहे हैं, रिडक्शन प्लास्टर कर रहे हैं, तो 15 मिनट करने के बाद गैप ले लिया, फिर दोबारा 15 मिनट किया, ये तो कोई
सिस्टम बन ही नहीं पाएगा। अगर आपने पूरा का पूरा प्रिकॉशंस ले लिए हैं, पीपीई के साथ प्रिकॉशंस लिए हैं, तो इवन आप सर्जरी, अगर इमरजेंसी सर्जरी है तो उसमें कितना टाइम भी लगता है, तो उसमें नॉर्मली 3 घंटे से ज्यादा वाली सर्जरी के लिए यू नीड टू चेंज द सर्जन एज वेल एज पीपीई। अगर ऐसा लंबा प्रोसीजर नहीं है 3 घंटे के ऊपर का, तो यू कैन कंप्लीट द प्रोसीजर एंड नोट डाउन। अब अगर वो पेशेंट पॉजिटिव होता है इन विद इन 14 डेज, तो आपको भी क्वारंटाइन पे जाना है। अगर वो 14 डेज में पॉजिटिव होता ही नहीं है तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सही। ये क्वारंटाइन का जो 48 आवर्स का बीच में आया था डॉक्टर्स के लिए, अब वो 14 डेज वापस हो गया है। बीच में अभी गाइडलाइंस थी कि 48 आवर्स के लिए ही काफी है। नहीं, वो दूसरी चीज है, नहीं नहीं, दो चीजें मिक्स हो रही है। वो 48 आवर्स की जगह घट के 24 आवर्स हो गया है, 24 आवर्स फॉर द हॉस्पिटल क्वारंटाइन की बात कर रहे हैं वो। देखिए आपका जो है 24 आवर्स हॉस्पिटल बंद होने की बात हो रही है, अगर कोई पॉजिटिव निकल आता है तो आपका हॉस्पिटल, आपका ओटी सब कुछ 24 आवर्स के लिए बंद रहेगा। 12 घंटे पर 2 बार संक्रमित किया जाएगा, उसके बाद वो दोबारा खुला जाएगा। इसमें भी एक क्लैरिटी कर देते हैं, एक्चुअल में अब ये हो गया है जिस पार्ट में वो पेशेंट गया, नॉट द कंप्लीट हॉस्पिटल। ठीक है, वही पार्ट, केवल केवल वो पार्ट जिसमें होता है उसको आप 2 बार सैनिटाइज कराने के लिए आप 12 घंटे के अंदर में 2 बार सैनिटाइज करा ले, तब उसको इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मेरा ख्याल है क्वेश्चन क्लियर है। नेक्स्ट गुंजन प्रकाश, वो कहा है आलोक? हेलो, मेरे सिंपल 2 क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि अगर मैं एक आई सर्जन हूँ और जनरल एक इमरजेंसी ओपीडी की तरह आंखों के पेशेंट्स को देखता हूँ, तो अगर एंट्रेंस पर जो मेरा स्टाफ है वो देख रहा है कि पेशेंट का टेम्परेचर हाई आया है इंफ्रारेड थर्मामीटर से, तो ऐसे केस में उस पेशेंट के साथ कैसे डील करना है? उसको अंदर आने देना है या उसको नहीं, उसको उसको जांच करवाइए पहले। अगर कोई इमरजेंसी नहीं है तो पेशेंट की सबसे पहले आरटीपीसीआर कराइए, क्योंकि वो सस्पेक्टेड है, उसका सबसे पहले आरटीपीसीआर कराइए और इन्फॉर्म करिए। तो अगर फीवर है तो सीधे रेफर करते हैं एसएन मेडिकल कॉलेज या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में? बिल्कुल, ये नहीं, आप डील करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसका आरटीपीसीआर करा लीजिए। अब इसमें भी मैं एक दूसरी बात कह रहा हूँ डॉक्टर प्रदीप, जरा देखो समझो, ये आई इंजरी का पेशेंट आया है, अगर ये इसको वापस भेजते हैं तो that would be a crime. नहीं, नहीं, अगर मैंने पहले ही कहा अगर इमरजेंसी है तो यू डील विद फुल प्रिकॉशन, वियरिंग पीपी किट, ऑल पर्सन प्रोटेक्शन इक्विपमेंट। अब हाँ, इसमें बस केवल इतना मान के चलो उसको रेड जोन में आरटीपीसीआर करा दें। रेड जोन में रखना है, आरटीपीसीआर करा दें। ठीक है मतलब मोर ऑर लेस क्लियर हो गया गुंजन क्वेश्चन? हाँ सर। सर दूसरा प्रश्न और है कि जैसे मेरे 2 कंसल्टेशन चैम्बर्स हैं, तो दोनों के लिए मुझको अलग अलग 2 बार में ये ट्रेनिंग सेशन अटेंड करना पड़ेगा या एक ही बार के ट्रेनिंग सेशन से मुझे 2 अलग अलग सेंटर्स के लिए मिल जाएगा? तुम्हें दूसरा आदमी भेजना है कि ट्रेनिंग के लिए, तो दूसरे को करा दो, नहीं तो एक ट्रेनिंग, एक आदमी 2 बार ट्रेनिंग लेके ज्यादा पड़ जाएगा, फिर परेशान करोगे तुम लोग। देखिए जो ट्रेनिंग सेशन आप करेंगे उसमें कितने लोगों को बैठाते हैं, मतलब इससे नहीं है, मतलब जितने भी लोग बैठेंगे उनके बीच में 2 मीटर का डिस्टेंसिंग होना कंपलसरी है। नहीं नहीं, वो दूसरा सवाल पूछ रहा है प्रदीप, वो सवाल ही पूछ रहा है। हॉस्पिटल है कि मैं दो क्लिनिक चला रहा हूँ सर, दोबारा नहीं करनी, एक बार काफी है, एक ट्रेनिंग इस काफी है, एक बार काफी है सर। ओके, मनोज जैन। हेलो हेलो, हाँ नमस्कार सर, मैं पीडियाट्रिशियन हूँ और मेरा क्वेश्चन ये है कि आजकल डायरिया और डिसेंट्री बहुत ज्यादा आ रहे हैं, तो क्या हम उन बच्चों को एडमिट करें? हमारे यहाँ बच्चे तो एक दिन के लिए मुश्किल एडमिट हो पाते हैं, और अगर उनको डिसेंट्री के एक दिन में कहाँ चले जाते हैं, काफी रिलीफ मिल जाता है, उसके बाद उनको घर भेज सकते हैं। ठीक होते नहीं, नहीं होते नहीं है, वो तो 5 to 7 days लगते हैं, लेकिन कम से कम इमरजेंसी के लिए हम उसको ठीक कर सकते हैं, जिससे कि अगर उसको आईवी फ्लूड नहीं मिला तो बच्चे एडमिनिस्ट्रेटिव क्वेश्चन पूछो, एकेडमिक क्वेश्चन की बातें नहीं हो रही। नहीं, बात ये है कि हम उनको एडमिट करें या नहीं करें, कोई पेशेंट एक दिन में कोई पेशेंट ठीक नहीं होता है। नहीं, नहीं, प्रदीप, अगर एडमिशन की रिक्वायरमेंट है आपके हिसाब से तो एडमिट करिए, आपके हिसाब से एडमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है तो एडमिट मत करिए। एडमिशन करते हैं तो उसको कोविड सस्पेक्ट मानते हुए एडमिट करिए, उसको सेफ जोन में रखने की कोशिश करिए। अगर आपके पास एडमिशन के बाद सारी के सिम्टम्स हैं, सारी के सिम्टम्स को आप यहाँ पे रिपोर्ट कर दीजिए, अगर उसके बावजूद आपको रोकना पड़ रहा है तो उसका टेस्ट करा लीजिए,
अगर आपको सारी के सिम्टम्स नहीं है तो पेशेंट को रेड जोन से बाहर निकालना है तो उसमें आपको पीपीई किट पहन के ही सारे काम करने हैं, बस इतना सा अंतर रखिए। ठीक है, थैंक यू। दीपक अग्रवाल। हाँ सर, नमस्कार। नमस्कार। हाँ सर, मेरे दो क्वेश्चन हैं। एक तो ये है कि क्या जो हॉट जोन है उसमें हम इमरजेंसी ट्रीटमेंट दे सकते हैं कि नहीं? मेरा एक कार्डियक हॉस्पिटल है। नहीं नहीं, हॉट जितने भी हॉट स्पॉट एरिया हैं उसमें आप किसी प्रकार की कोई भी गतिविधि नहीं। इसमें ऐसा है, एक ऑर्डर है, वहीं के पेशेंट को एक बार आप कर सकते हैं, बाहर नहीं। नहीं डॉक्टर प्रदीप, एक सेकंड। और बाहर ही आपका कोई स्टाफ भी नहीं आ सकता है? नहीं, तो एक सेकंड। जो जोन में रिजाइड नहीं कर रहा है वो व्यक्ति आ नहीं सकता है डॉक्टर प्रदीप। इसमें परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट, मान लो कोई हॉस्पिटल एक ही है कार्डियक हॉस्पिटल एंड उसकी इमरजेंसीज के लिए कोई और दूसरी जगह नहीं है जाने के लिए, तो हॉट स्पॉट में भी परमिशन का सिस्टम बनाया गया है। तो अगर उस परमिशन को लेना चाहते हो तो स्पेसिफिक परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट है, तब आप उस हॉस्पिटल को रन कर सकते हैं जो आपका रेड जोन में है। अगर हॉट स्पॉट में आपका एक है तो उसको तब तक आप इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक हॉट स्पॉट से बाहर नहीं आ जाते। अगर आप क्या पेशेंट है, ऑलरेडी पेशेंट एडमिटेड है, तो या तो उनको कहीं शिफ्ट करना पड़ेगा और नहीं तो तब तक आपको और आपके स्टाफ को वहीं रह के केयर देनी। जी सर। दूसरा देखिए, एक बात मैं बता दूं, और हॉटस्पॉट जोन में बाहर का कोई भी व्यक्ति नहीं जा सकता है, वो पेशेंट हो किसी भी चीज का, वो दूसरे हॉस्पिटल में ही जाएगा। नहीं, लेकिन मान लो कोई एक हॉस्पिटल ऐसा है जो रेड जोन में है लेकिन इमरजेंसी की रिक्वायरमेंट है। नहीं, इमरजेंसी की रिक्वायरमेंट क्या है, दूसरे हॉस्पिटल भी तो नहीं, दूसरा हॉस्पिटल नहीं है उस तरीके का, जैसे गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट वाले परेशान कर रहे हैं कुछ जगह पे। अब ये बंद चल रहा था तो कोई काम नहीं हो पा रहा था सिनर्जी वाला, तो उसके बाद प्रॉब्लम्स आती हैं, उसके लिए परमिशंस के लिए स्पेशल परमिशंस रिक्वायर्ड होती हैं। तो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट भी अब तो आगरा में कई है? नहीं नहीं है, लेकिन तुम एक ऐसी मान लो कि जिसकी इमरजेंसी इस तरह की फंसी हुई है कि वो हॉटस्पॉट में होते हुए परमिशन मिल रही है, मतलब हॉटस्पॉट अभी ऐसा नहीं है कि हॉटस्पॉट एरिया में पूरी तरह से प्रोहिबिटेड है किसी का भी आना जाना, आपके कर्मचारी भी नहीं आ जा सकते हैं। हॉटस्पॉट एरिया में पूरी तरह रेस्ट्रिक्शन है आने जाने में। दूसरा एक और क्वेश्चन है कि अगर हम कोई पेशेंट एडमिट करते हैं, मान लीजिए ग्रीन जोन में हम पेशेंट एडमिट करते हैं, उसका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, रेड जोन में लेते हैं हम अंदर, उसके बाद हम उसके कोविड की जांच भेजते हैं और पेशेंट जो है वो या तो ठीक हो जाता है या एक्सपायर हो जाता है और जांच की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है, तो पेशेंट को हम क्या डिस्चार्ज कर सकते हैं या भेज सकते हैं या उसके परिजनों को दे सकते हैं अगर इन केस ऑफ डेथ, या नहीं दे सकते जब जांच रिपोर्ट 24 घंटे में या 48 घंटे में मिल जाती है? 24 घंटे मिल जाती है जांच रिपोर्ट? नहीं नहीं, क्वेश्चन तो उसका दूसरा है, रिपोर्ट अवेटेड पेशेंट डाइड, अब क्या करें, पेशेंट को पकड़ के मॉर्चरी में रखें? देखिए, अगर पेशेंट सिम्टम वाला है तो उसकी बॉडी मॉर्चरी में रखवा दी जाएगी। जी ठीक है, मॉर्चरी में रखवा दी जाएगी, रिपोर्ट का वेट किया जाएगा, अगर रिपोर्ट में निगेटिव आता है तो उनके घर वालों को हैंड ओवर किया जाएगा, और अगर वो पॉजिटिव आता है तो घर वालों को हैंड ओवर नहीं। पेशेंट सिर्फ कार्डियक सिम्टम का है, उसको कोई कार्डियक सिम्टम, कार्डियक सिम्टम में तो मैच करते हैं काफी जी, है ना, तो ऐसे पेशेंट को हमें कार्डियक सिम्टम वाले का जब तक नेगेटिव नहीं आ जाता तब तक बॉडी नहीं हैंड ओवर करी जाएगी। जी जी जी। और सेम पेशेंट अगर ठीक होने के बाद भी हमें रोकना पड़ेगा जब तक कि उसकी रिपोर्ट नहीं आती? तो इमीडिएटली आपको यहाँ पर सीएमओ ऑफिस में इन्फॉर्म करना होगा, इन्फॉर्मेशन देनी होगी उसकी विद एड्रेस। चलो अगला क्वेश्चन, राकेश अग्रवाल। हाँ, मैं पूछ रही हूँ डॉक्टर रंजू अग्रवाल, दो क्वेश्चन है मेरे। अगर ओपीडी में कोई पेशेंट आया और उसको कोई सिम्टम्स लग रहे हैं तो हम उसको कोरोना टेस्ट सपोज एडवाइस करते हैं और उसका पॉजिटिव आता है तो फिर हम लोगों के लिए क्या कायदे कानून होंगे, नंबर वन। नंबर टू, कोई पेशेंट अगर हमें दिखा गया और दिखा के जाने के बाद दो चार दिन बाद हमें पता चलता है कि ये पॉजिटिव आया है, सिर्फ ओपीडी की बात कर रहे हैं एडमिशन की नहीं, तो फिर हमारे लिए क्या नियम है, हमें क्या करना होगा, आगे हमारे लिए क्या बंदिशें होंगी, क्या कुछ होगा? पहले ही मैंने बताया था,
अगर आपने फुल प्रोटेक्शन लिया हुआ है पीपी किट पहन करके और वैसे आप रह रहे हैं तो मास्क तो लगाएंगी मास्क तो लगाएंगे जी मास्क तो कंपलसरी है हर जगह विदाउट मास्क तो आप बैठेंगे नहीं पेशेंट को लगाना कंपलसरी है जी ना और अगर आपने उसको जल्दी से देख लिया है तो फिर कोई ऐसी बात नहीं है ठीक है फिर हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है ना नहीं आप एक बात सुनिए आपने ज्यादा कांटेक्ट नहीं किया है उससे तो फिर दिक्कत नहीं है इतनी लेकिन फिर भी एडवाइजेबल ये रहेगा कि आप अपना जांच करा लें 5 दिन बाद जब पेशेंट से मिलने के 5 दिन बाद जब पेशेंट देखा था और उसके 5 डेज के बाद आप अपना एक बार RT-PCR जरूर करा लें नहीं जैसे हमारे लेटर पैड पे अगर उस पेशेंट को हम एडवाइज करते हैं और वो पेशेंट अगर पॉजिटिव आता है हमने एडमिट भी नहीं किया है तो क्या हमारे क्लिनिक के लिए कोई बंदिशें होंगी क्या नहीं आपके क्लिनिक के लिए ऐसी कोई बंदिश नहीं है लेकिन आपको अपनी जांच करानी पड़ेगी ठीक है अगर वो पॉजिटिव आ जाता है तो जी थैंक यू सर थैंक यू नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर सुभाष चंद्र ऐसा है मैं छोटी सी मेडिसिन यूनिट रन करता हूँ सीनियर कंसल्टेंट फिजिशियन अगर कुछ पेशेंट मुझे एडमिट करना है जैसे एनीमिया का है CLD का है फेलियर है सेप्सिस है इस तरीके के पेशेंट जो भर्ती होते हैं मेरी यूनिट तो इज इट कंपलसरी टू गेट द RT-PCR फॉर ऑल दीज पेशेंट्स देखिए सबसे पहले मैंने पहले ही बताया था कि स्क्रीनिंग सभी पेशेंट्स का कर लेंगे सभी पेशेंट्स को हम ये मानते हैं कि सस्पेक्ट सभी पेशेंट कोई भी पेशेंट जो है ये कोई भी व्यक्ति हो सकता है कोई व्यक्ति पॉजिटिव हो सकता है आप कोई भी पेशेंट को एडमिट करेंगे अब हम लोग कोशिश करेंगे ये लास्ट क्वेश्चन दो रहे दिखाई पड़ रहा है ये दो करने के बाद क्लोज कर देंगे कोई भी पेशेंट जो आपके यहाँ रह रहा है आपने स्क्रीनिंग करना है अच्छी तरह से उसका और जैसा कि हमने बताया है कि ग्रीन टैग और रेड टैग उसको देना है ठीक है गाइडलाइंस आपको पूरी फॉलो करनी है नहीं इफ आई डोंट हेलो आवाज नहीं आ रही आपकी नहीं आप चाहे 8 घंटे के लिए रखे तब भी गाइडलाइन फॉलो करनी है खत्म कर रहे हैं गाइडलाइंस आपको चाहे आप 8 घंटे के लिए उसका फॉलो करनी है गाइडलाइन जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरे हो फॉर्म भर देंगे क्योंकि सर्टिफिकेट फॉर्म्स के साथ ही होंगे तो कोशिश ये करिए फॉर्म अपने भर दीजिएगा हेलो हेलो हाँ तो वो पेशेंट LVF में आया है या स्टेटस एस्मेटिकल्स पर आया यस CID हाँ ये मुझे कंपलसरी है कि हर एडमिशन पे तो उसका RT-PCR हो देखिए आपने जैसा कहा कि एस्मेटिक पेशेंट है वो सारी का पेशेंट हो गया और ठीक है करा लूंगा RT-PCR कंपलसरी है और ऐसे पेशेंट का बिल्कुल RT-PCR कंपलसरी है और आप नरेंद्र कुमार गुप्ता प्रिकॉशन PPE किट पहन करके ही ट्रीटमेंट करना है और CLD का है क्रॉनिक लिवर डिजीज है रीनल फेलियर है डॉक्टर ब्रजेश अगला क्वेश्चन लीजिए डॉक्टर ब्रजेश गुप्ता मैं मेरा एक कंसल्टेशन चैम्बर है फिजिशियन हूँ तो हम लोगों को शुरू करने में कोई दिक्कत तो नहीं है OPD नहीं OPD आप पूरा गाइडलाइन फॉलो करते हुए शुरू कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं तो उसके अंदर कोई किट की जरूरत तो नहीं है PPE किट की मास्क और ग्लव्स सफिशियंट है नहीं PPE किट आपको हर समय नहीं पहननी है जी बताया कि आपने स्क्रीनिंग एरिया रखे है जो भी स्क्रीनिंग करता है व्यक्ति वो 2 मीटर दूर से उनसे बात करेगा और उनका थर्म जो है हैंडगन से
जैद या इंफ्रारेड थर्मामीटर से उनका टेम्परेचर नोट कर लेगा। सारी जो मैंने आप लोगों को बताए थे आठ नौ चीजें, उन सबको पूछेगा क्वेश्चन उससे। अगर उनमें से कोई भी एक भी पॉजिटिव आता है तो उसको सस्पेक्ट माना जाएगा। सेम चीज रिपीट करने की, डॉक्टर संगीता चतुर्वेदी। यस सर। हाँ हेलो। हाँ हाँ बोलिए बोलिए सर। ये इमरजेंसी डीएनसी के लिए क्या गाइडलाइन है कोविड टेस्टिंग की? देखिए इमरजेंसी हर एक पेशेंट के लिए यही बताया गया कि आप ट्रीटमेंट करें और आरटीपीसीआर के लिए जांच के लिए करें। डॉक्टर पंकज रंजन। हेलो। हाँ जी बोलिए सर। आई हैव गॉट टू क्वेश्चंस। नंबर वन, वेदर मैंडेटरी टू मेंटेन ऑल द रजिस्टर्ड इन ए ओपीडी सेटअप लाइकवाइज यू मेंशनड अर्लियर। हेलो आवाज साफ नहीं आई आपकी। हाँ ओपीडी रजिस्टर मेंटेन करने की पूछा है प्रदीप डॉक्टर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नो नो सर, आई एम नॉट आस्किंग रिगार्डिंग द ओपीडी रजिस्टर्स। आई एम आस्किंग रिगार्डिंग द योर रजिस्टर क्लीनिंग रजिस्टर्स एंड दिस पर्सनल प्रोटेक्ट। ये हॉस्पिटल नर्सिंग होम्स के लिए है। देखिए ये तो हॉस्पिटल नर्सिंग होम का जो चल रहा था वो चल रहा था। आप ओपीडी रजिस्टर की बात नहीं कर रहे हैं अगर, तो उसके लिए टेंशन मत करिए। और पीपी का मतलब केवल ये है, ओपीडी रजिस्टर। देखिए ओपीडी का भी रिकॉर्ड रखना होगा। ओपीडी का दैट पेशेंट रिकॉर्ड इज मेंटेन। इसमें कोई कंपाउंडर होगा वो उनका एड्रेस वगैरह भी नोट करके रखे। Yeah, definitely it is going on. And my second question is this: if one doctor is a diabetic and his sugar level is well maintained, metabolically normal, should he do the OPD or not? ये risk taking capacity है ना, अभी वो सवाल उन्हें 66 और 67 साल की 65 साल की बात के लिए कोई सवाल था, तो that is ये अपने ऊपर है। अगर आपके ज़्यादा comorbid conditions है तो it is not advisable। देखिए गवर्नमेंट की तरफ से यह है कि सीनियर सिटीजन और 10 साल से छोटे बच्चे वो बिल्कुल भी घर से बाहर ना निकले। ओके थैंक यू। अब थोड़े से चैट में क्वेश्चन पड़े हुए हैं, वो चाहो तो देख लो, नहीं तो बस हम बंद कर रहे हैं इसे। जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा है वो फॉर्म भर देंगे, क्योंकि फॉर्म के हिसाब से ही सर्टिफिकेट इश्यू होंगे। वो कैन वी आस्क पेशेंट टू डाउनलोड आरोग्य सेतु एपू आरोग्य सेतु ऐप बिफोर कमिंग टू हॉस्पिटल इन ओपीडी? यस यू कैन। गौरव कंडेलवाल साहब का क्वेश्चन था प्रदीप, तुम्हारे हिसाब से इसमें क्या आरोग्य सेतु के लिए क्या है? क्या चीज ये कह रहे हैं कि अगर कोई मरीज आता है आपके पास तो आप उसको आरोग्य सेतु डाउनलोड करने की कह सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कराएं। आरोग्य सेतु ऐप सभी को डाउनलोड करना चाहिए और आप सभी लोग भी डाउनलोड करें। और इस एनी स्पेशल रिक्वायरमेंट फॉर एक्सरे टेक्नीशियन? एक्सरे टेक्नीशियन सेम है जो एक्सरे टेक्नीशियन वगैरह के लिए भी सेम है जो है, तो उसके लिए अलग से भी ले लिया जाएगा। अभी लिया। आई अप्लाइड प्लास्टर टुडे फॉर कोलीज एंड आफ्टर गोइंग टू होम पेशेंट डेवलप सिम्टम्स मोर और लेस। ये डॉक्टर अरुण डॉक्टर प्रवीण शर्मा ने पूछा है और डॉक्टर अरुण कपूर वाला सवाल था वो लगभग वही था। डॉक्टर संजय किशोर प्लीज अनम्यूट मी, आई वांट टू आस्क सम क्वेश्चन। डॉक्टर संजय किशोर आप हैं अभी यहाँ पे? अच्छा एक भाई इनका भी क्वेश्चन पूछ लिए। डॉक्टर संजय किशोर, डॉक्टर संजय किशोर बोलिए बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन है। yeah. अगर आप नॉन कोविड और कोविड हॉस्पिटल्स की बात कर रहे हैं तो मेरे ये अभी तक समझ में नहीं आया कि नॉन कोविड में और कोविड हॉस्पिटल में अंतर क्या रह गया? हमें मानक तो सब पूरे करने पड़ेंगे कोविड वाले। देखिए कोविड हॉस्पिटल वो है जो टोटली कोविड पेशेंट्स को डील कर रहे हैं, है ना, वो कोविड हॉस्पिटल है। नॉन कोविड हॉस्पिटल वो है जिनके यहाँ अचानक की कोई भी कोविड पेशेंट निकल आता है जी, और उसको उनको रेड जोन में अपना रखना है। ये है तो मतलब एक छोटा सा रेड जोन बना लिया जाए। हाँ बहुत छोटा सा रेड जोन बना लिया। ना कि कोविड वाले वो सब फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है जी। हाँ कोविड के लिए वैसे एक बहुत डिटेल्ड वो निकल गया था, मेरा ख्याल है भेजा भी था जी। तो अभी प्रेजेंटेशन परसों भी एक रूल्स भी निकल गए हैं, एक पूरे तरीके से जियो बना दिया गया 1094 करके जो आया है, तो कोविड हॉस्पिटल नॉन कोविड हॉस्पिटल्स के लिए लॉज है जी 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 जी। तो नॉन कोविड हॉस्पिटल वाला जियो 1083 भी है एक, इस तरह से दो तीन निकले हैं
नहीं जो कोविड के पूरे मानक फॉलो करना तो पॉसिबल नहीं है ना नॉन कोविड नहीं नहीं कोविड में पूरे मानक फॉलो करने के लिए केवल इतना कहा गया है कि आपके पास एक रेड जोन होना चाहिए जिसमें कि आप वो पेशेंट्स रख पाएं जो जिसमें कि आपको ये उम्मीद हो पॉजिटिव हो सकता है बस इतनी सी बात राइट नॉर्मली तो एडमिट ही नहीं होगा इस तरह का पेशेंट नहीं समझ रहा हूँ एसिम्प्टोमेटिक की बात कर रहे हैं आप आइसोलेशन वार्ड बनाया जा सकता है जिसको कि आइसोलेशन में रखा जाए और उसका एक आरटीपीसीआर करा लिया जाए yeah. वो चैट चैट वाले पे नीचे पड़ा हुआ था चैट चैट ऑलराइट डॉक्टर शर्मा हाँ बोलिए उसमें चैट में डाला है मैंने कहा आप फिर चैट पे देख लीजिए तो चैट में दिख जाएगा आपको हॉस्पिटल में एक आइसोलेशन एरिया बना लिया जाए जिसको कि आप नाम रेड जोन दे दें हाँ उसका जो है एंट्री एग्जिट अलग होना चाहिए हाँ नहीं नहीं हाँ एंट्री एग्जिट अलग हो जाए बिल्कुल अगर सस्पिशन जरा सा भी हो तो आरटीपीसीआर करा लिया जाए अगर पॉजिटिव होता है तो कोविड में शिफ्ट कराया जाए पॉजिटिव नहीं होता तो कोई बात ही नहीं है बट कोविड में सबरे मानक फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है नॉन कोविड हॉस्पिटल को नहीं कोविड नॉन कोविड हॉस्पिटल को सारी वो नहीं है जरूरी नहीं है कोविड हॉस्पिटल अलग कोविड हॉस्पिटल अलग होता है उनके पूरे अलग माना आपने जो कोविड हॉस्पिटल में दिया बाद में जो दिखाया वो कोविड वाला दैट वाज वेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी एंड वेरी डिटेल्ड तो दैट इज नॉट मेंट फॉर नॉन कोविड हॉस्पिटल्स नहीं सर वो उसमें ऊपर वो इसमें दिख रहा होगा आपको कोविड के लिए बट वो थोड़ा नॉन कोविड के लिए है वो प्रोफोमा लगभग वही है बट थोड़ा इससे अलग है सर इसको खत्म करने की तरफ चलते हैं एक डॉक्टर राजेंद्र सिंह ने और कर दिया है हाथ पर क्या डॉक्टर राजेंद्र सिंह डॉक्टर राजेंद्र सिंह अपना अनम्यूट करके बोल सकते हैं आप बताइए डॉक्टर अंजना अरोरा आप क्वेश्चन पूछ लीजिए यस जैसे हम लोगों के सेटअप है छोटे सेटअप है हम लोगों के यहाँ स्टाफ भी बहुत कम होता है जैसे दिन में एक लड़का एक लड़की और स्वीपर होती है ऐसे रात में होती है आजकल 24 घंटे करा लेंगे ड्यूटी आप ये कह रहे हैं ना जैसे 7 दिन ड्यूटी कराए या 14 दिन ड्यूटी मैडम कोई नहीं कर सकता ड्यूटी 24 घंटे कैसे कर लेगा कोई भी ड्यूटी नहीं जो वही तो मैं कह रही हूँ ना 14 दिन आप कितना स्टाफ रख लेंगे छोटे हॉस्पिटल में कि आप 14 दिन ड्यूटी कराएं 14 दिन एक्टिव क्वारंटाइन 14 दिन पैसिव क्वारंटाइन फिर 14 दिन एक्टिव क्वारंटाइन वो घर कब जाएगा डॉक्टर अंजना ये चिट चैट जो है हम लोग बाद में करेंगे ये चिट चैट में चलेगा क्वेश्चन नहीं बस एक यही है ना जिसमें मुझे प्रॉब्लम हो रही है बाकी तो सब ठीक है अब इसको ना तो वो मॉडिफाई कर पाएंगे ना कोई मॉडिफाई कर पाएगा ये डॉक्टर तो कब तक चलेगा कोविड तो एक साल चलेगा बेचारा स्टाफ एक साल तक घर ही नहीं जाएगा तो पागल हो जाएगा अब इस सवाल का जवाब जो है इस सवाल का जवाब इज नॉट पॉसिबल इसमें गाइडलाइन ये है इसमें गाइडलाइन ये है कि जो स्टाफ अगर पॉजिटिव को डील किया है तो एक्टिव क्वारंटाइन में रहा है तो हम लेते ही नहीं ना सर टेस्ट करा के ले रहे हैं सुनिए मैडम बात नहीं ले नहीं रहे अरे आप ले नहीं रही वो बात अलग है आपने जो क्वेश्चन पूछा उसका मैं जवाब दे रहा हूँ 14 दिन आप किया हॉस्पिटल में काम किया पॉजिटिव था उसके बाद वो 14 दिन वैसे क्वारंटाइन में रहेगा कहीं भी कंपलसरी जहाँ जिसको कि आपको ही बियर करना होगा खर्चा चाहे आप उसको अलग कहीं भी रखें वो अपने घर नहीं जाएगा उसके बाद फिर वो अपने घर जाएगा नहीं अगर अगर खर्चा वो जिस जो हमारा स्टाफ है वो खुद करने को तैयार है तो हम ही को करना खर्चा पड़ना करना पड़ेगा नहीं नहीं वो कर लेंगे सर उसमें कोई बात छोटा छोटे एम्प्लॉय होते हैं वो कैसे कर लेंगे खर्चा आजकल आजकल वो ज्यादा रईस हो गए क्यों अंजना देखिए प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि अगर कोई कर्मचारी नहीं आ रहा आपका तो बहुत बढ़िया रहा मीटिंग बहुत अच्छी रही थैंक यू बोर्ड ऑफ थैंक्स बोल के चलो हम लोग डॉक्टर प्रदीप शर्मा अनम्यूट कर दिया कुछ मिनट के लिए बाय बाय करने के लिए थैंकफुल टू ऑल हु अटेंडेड द मीटिंग एंड आई विल टेक इन अ टाइम फ्रॉम डॉक्टर प्रदीप शर्मा फॉर नेक्स्ट मीटिंग थैंक यू वेरी मच थैंक यू और जिन लोगों ने अगर फॉर्म ना भरा हो फॉर्म भर देंगे काम चला रहे हैं
सब लोग छोड़ सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं, काम चल भी नहीं सकता। हाँ डॉक्टर प्रदीप, लोगों के फॉर्म रिसीव हो गए, कितनों के 60 लोगों के, 60। हाँ तो बाकी आ जाएंगे, शाम तक आ जाते हैं तो पता चल जाएगा वो तो क्या है। ठीक है, 100 लोगों ने अटेंड करी है तुम्हारी। हाँ ठीक, तो अब क्या करना है, अब कल के लिए रखना है कि अभी बाद में क्या करोगे? परसों के लिए रखते हैं, मंडे को। ठीक है, टाइम दे सकते हैं मंडे का? टाइम 2-4 का, यही टाइम रखते हैं। अपने टाइम से टाइम बता देना, तो जैसा फाइनल हो जाता है उसको तय कर देंगे। ठीक है, टेलीफोनिक के लिए बात कर लेंगे हम लोग। हम वैसे ही रिकॉर्डिंग उस पे अपलोड कर दूंगा मैं, उसमें चला जाएगा। ठीक है, नेट पे। चलो ओके।